أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. معزز سامعین کرام، شفیق بزرگو اور عزیز ساتھیو، جیسا کہ آپ اور ہم بخوبی واقف ہیں کہ گزشتہ درس میں تیسرے رکوع کی تلاوت اور اس کے معنی اور مطالب سمجھنے اور پڑھنے کی سعادت حاصل کی گئی تھی، جس میں مکمل 9 آیات ہے تیسرے رکوع میں، جس میں کہ 5 آیتیں ہم نے پڑھنے پڑھانے اور سننے سنانے کی سعادت حاصل کی تھی، جس میں جیسے میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ یہ قرآن کریم بلکہ سورہ بقرہ کا میں سمجھتا ہوں کہ ٹاپ لیول کی اور کہہ لے کہ ابتدائی خاص طور پر آیتیں جو ہے اس کی 5 آیتیں جو ہم پڑھے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ عمود یعنی ٹاپ ہل جو ہوتا ہے سورہ بقرہ کا ہل ہے، ٹاپ ایریا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے انسانیت کے نام اپنے پیغام کو واضح فرمایا، کیوں بندگی کی جائے، کیوں تخلیق کیا، کیا وجوہات ہے، یہ خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے ابتدائی 5 آیتوں میں ذکر فرمایا. اگر آپ اس کی تقسیم دیکھ لیں سورہ بقرہ کی، یہ رکوع کی جو ہم گزشتہ درس میں پڑھے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ پہلے ابتدائی 2 آیتوں میں، پہلی آیت میں تو اللہ نے اپنی تخلیق کا ذکر فرما دیا، پھر دوسری جو آیت ہوئی اس دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کا، یعنی پہلے اللہ کی ذات کا ذکر ہوا، دوسری آیت میں اللہ نے اپنی صفات کا ذکر فرمایا. کیا صفات؟ کیسے اس نے آسمانوں کو بنایا، زمین کو بنایا، کس طرح اس نے ساری چیزوں کو سجا دیا سنوارا، اس کا ذکر ہے، یعنی اللہ کی صفات کا ذکر ہوا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا اعبدو، ایک طرف ہے عبادت کرو بندگی کرو، پھر نیچے آ گیا تو بولے فلا تجعلو، مت بناؤ، یعنی کرنے کا کام نہیں کرنے کا کام دونوں کا ذکر. کرنے کا کام کیا ہے؟ اللہ کی بندگی کرو. نہیں کرنے کا کام کیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ. اللہ کی پوری ربوبیت یعنی کرنا کیا اللہ سے متعلق، نہیں کرنا کیا، 2 آیتوں میں ذکر ہوا. پھر ایک آیت میں اللہ تعالیٰ نے، ایک آیت بھی نہیں، اس کے بعد کی پھر جو 3 آیتیں ہیں
उसमें आप डेढ़ आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हैं, डेढ़ आयत क़यामत के बारे में हैं, यानी अल्लाह का ज़िक्र, हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये आप अगर वर्टिकली अगर इसको हम डिवाइड करेंगे, इसको तकसीम करेंगे इन आयतों को, तो आपको समझ में आएगा। पहली दो आयतों में अल्लाह का जिक्र है, व इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़लना अला अब्दिना, कि हमारे हबीब पाक पर तुम एतराज़ करते हो, मेरे हबीब पर जो मेरे अपने बंदे हैं, मेरे अपने बंदे, अल्लाह ने फरमाया अब्दिना, हमारे बंदे, हमारा बंदा, यानी आम बंदों की बात नहीं हो रही है, सब किसी और के बंदे होंगे, कोई ख्वाहिशात का बंदा है, कोई दुनिया परस्ती वाला है, कोई दुनियादारी में लगा हुआ है, दुनिया का बंदा है, कोई कुछ होगा, मगर हबीब कौन है? अब्दीना, वो हमारे बंदे हैं। और मौलाना रूम ने बड़ी खूबसूरत वजाहत फरमाई, क्या फरमाया, जब भी अल्लाह ताला ने अपनी तरफ हबीब पाक का सफ़र था तो अब्दुन का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, और जब भी ऊपर से नीचे मखलूक की तरफ सफ़र था तो रसूल या नबी फरमाया, रसूल या नबी, फ़र्क है इसमें। यानी हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज का सफ़र है, अल्लाह की तरफ है, तो अल्लाह ने फरमाया सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, हमने अपने बंदे को ले गए, अपनी अब्दियत, अपने बंदे, अपना ताल्लुक जो हबीब पाक के साथ है उसका जिक्र फरमाया। जब कुरान के नुज़ूल की बात आई तो फरमाया नज़लना अला अब्दिना, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिही, अल्लाह ने, पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदे पर कुरान को नाजिल फरमाया। फिर फरमाया तबारक नज़ल अल-फ़ुर्क़ान अला अब्दिही लियकूना लिल-आलमीन, यानी अपना ताल्लुक, अपने से जो ताल्लुक था अल्लाह ने उसमें अब्दुन का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया। फिर वही बात जब मखलूक की तरफ थी तो अल्लाह ने रसूल, नबी, मुज़म्मिल, ताहा, अलकाबात का जिक्र फरमाया। तो पता क्या चला कि अल्लाह ताला हमें पैगाम दे रहा है, अगर बशरियत अब्दियत की बात है तो वो मेरा हक़ है, मेरा, मेरे बंदे का मामला है, मेरे हबीब का मामला है, मैं जो चाहे बोल लूँ, मेरी मर्ज़ी है, मेरी मोहब्बत है, अगर जब तुम्हारी बात आए तो मेरे नबी को अब्दुन या बशर वगैरह के ज़रिए नहीं, रसूलुन, नबीयुन, मुज़म्मिल, ताहा, यासीन, इन अल्फाज के साथ याद किया जाए, एक माना। दूसरी माना मौलाना जलालुद्दीन रूमी अलैहि रहमान ने बड़ा खूबसूरत फरमाया, फरमाया कि अल्लाह ताला का हबीब पाक का जो ताल्लुक़ है वो अब्दुन का ज़्यादा कवी है। किस एतबार से? अल्लाह का हबीब पाक का जो सफ़र है अल्लाह की तरफ हो तो तरक्की का सफ़र है, तरक्की होगी, ऊपर की तरफ जा रहे हैं, हमारी तरफ पलट आना हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो नुज़ूल है, यानी नीचे की तरफ आना है। लाजमी बात है, अगर हबीब पाक, दो रास्ते हैं, एक रास्ता अल्लाह की तरफ ले जा रहा है, अल्लाह का क़ुर्ब है, दूसरे रास्ते की तरफ मखलूक है, तो लाजमी बात है जो अल्लाह से ताल्लुक़ वाला रास्ता है वो करीब है, उधर वाला रास्ता करीब है। मगर अल्लाह ताला हबी वो फरमाते हैं कि हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज पर जाना मोजज़ा है, यकीनन उससे बड़ा मोजज़ा ये है कि आपका वापस आना है, क्योंकि वो मकामात बुलंदियों पे जाने के बाद, हज़रत इदरीस भी थे, गए जाकर बोले अल्लाह अब ये देखने के बाद अब क्या जाऊँ नीचे, नहीं जाता, यहीं रह जाता मैं, नीचे नहीं आए हज़रत इदरीस, बोले नीचे आपकी कौम है, लोग है, ठीक है रहने दो, अब ये देखे बाद और क्या देखूँ, नहीं देखता, बस ख़त्म। वज़कुर फ़िल किताब इदरीस इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिया वरफ़अनाहु मकानन आलिया, हमने उनको बुलंद मकाम अता फ़रमाया। हज़रत इदरीस वापस ही नहीं आए, हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की दरबार में गए, जा कर के फिर पलट कर आना, वो सबसे बड़ा मुजज़ा है हबीब दावर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो डेढ़ आयतें, व इन कुंतुम फी रैबी मिम्मा नज़लना से लेकर फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, डेढ़ आयतें हबीब पाक की शान बयान की गई, मकाम व मरतबा, यानी हबीब पर इल्ज़ाम लगा, अल्लाह जवाब दे रहा है। फिर वहाँ से डेढ़ आयतें क़यामत के बारे में, यानी फ़त्तक़ुन नार अल्लती उइद्दत वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, अल्लाह से डरते रहो क़यामत के बारे में, उस आग से डरते रहो क्योंकि उसने जो आग लगाई है वो लोग और पत्थरों को मिला करके लगाई है। फिर उसके बाद मोमिनीन का जिक्र, वबशिरिल लज़ीन आमनू व आमिलुस सालिहात, तो ये डेढ़ आयतें अल्लाह ने, पूरा हमारा जो गुज़िश्ता पाँच आयतों का सबक था, दो आयतें अल्लाह की ज़ात पर, एक आयत अल्लाह की ज़ात पर, एक आयत अल्लाह की सिफ़ात पर, फिर डेढ़ आयत हबीब पाक पर, फिर डेढ़ आयतें क़यामत पर, तो पूरा जो इस्लाम का जो असल जो निज़ाम है वो यही है। पूरे हज़रत आदम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आप ले लें, हर नबी का दौर उठा लें, तो ये तीन चीज़ें ही इस्लाम की सबसे अहम रही है, कॉमन रही है हर एक में। शरीयत बदलते रही, नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा बदलता रहा, नमाज के तदाद बदलती रही, रोज़े बदलते रहे, हज, ज़कात सब बदलते रहे, मगर जो चीज़ नहीं बदली हज़रत आदम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, वो तीन चीज़ें हैं, अल्लाह की ज़ात, नबी और क़यामत। ये तीन चीज़ें कॉमन रही हर दौर में, हर ज़माने में,
हर नबी के दौर में ये चीज़ें कॉमन रही, तीन, अल्लाह के बारे में और रसूल के बारे में और फिर क़ियामत के बारे में, बस ये तीन चीज़ें कॉमन रही। इसके अलावा नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, इबादत, तरीक़ा, शरीयत सब बदलते रहा। जो तीन चीज़ें नहीं बदली वो ये तीन ही चीज़ें थी जो हमेशा से रही और हमेशा रहने वाली है। अल्लाह को मान लिया बंदा, उसके साथ रसूल को माने, उसके साथ क़ियामत को माने, दूसरी सारी चीज़ें जो है उसके अंडर में आ जाएगी। अब रसूल है, एक रसूल को माना तो सबको मानेगा, क़ियामत है, क़ियामत के जो जुज़ियात है वो मान लेगा। शरीयत बदलती रही मगर अल्लाह ने इन तीन आयतों में उन्हीं तीन चीज़ों का जिक्र फरमाया, अल्लाह का जिक्र हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हुआ और क़ियामत का, आखिरत का तज़किरा फरमाया। तीन चीज़ों में अल्लाह ताला ने पूरा गुज़िश्ता का दर्स हमारा गुजरा। अब यहाँ पर अब बतलाया जा रहा है, देखो एक जवाब भी है, उसके बाद इंसान की तख्लीक़ है, इंसान को अल्लाह ने कैसे तख्लीक़ फरमाई उसका जिक्र है, उसके बाद हज़रत आदम की तरफ बढ़ेंगे कि अल्लाह ने हज़रत आदम को किस तरह तख्लीक़ फरमाई, किस तरह उनको शान और रिफ़ात अता फरमाया। अल्लाह कुरान का इंसान बहुत अजीम है साहब, इंसान जो है अपने आप को अगर पहचान ले तो उन्हें अपने रब को पहचान लिया। हदीस पाक में मन आरिफा नफ्सहु फ़कद आरिफा रब्बा, जिसने अपने आप को पहचान लिया ना उसने रब को पहचान लिया। हम अपने आप को ही नहीं पहचाने हुए, इस कुरान का इस इंसान बहुत बुलंद इंसान है। वलकद करमना बनी आदम, हमने बड़ा मुकर्रम बनाया, अजमत वाला, शरफ़ वाला बनाया है बनु आदम को हम ना। अब साइंस से आती भाई, वो बंदर था, बंदर से इवोल्यूशन होते रहा, वो थोड़ा लेटा हुआ था, थोड़ा बड़ा हुआ, थोड़ा बड़ा होते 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 ठहर गया, इंसान बन गया। नहीं, जालविन का इंसान तो बड़ा धुतकारा हुआ इंसान है, कुरान का इंसान देखिए आप किस कदर अजमत के साथ अल्लाह ताला ने इसको बुलंद फरमाया। इसमें आपको इंसान की बुजुर्गी, उसकी बुलंदी नज़र आएगी। अब ये हुआ, जब कुरान नाजिल हुआ, कुरान का जवाब लाओ बोले, कुरान का जवाब नहीं ला सके, कुरान का जवाब नहीं दे सके। अब जब कुरान का जवाब नहीं दे सके तो अब क्या करना, क्या करे, कुरान में कमी निकालने लगे। नहीं नहीं, कुरान में ऐसा नहीं होना था, ऐसा होना था, ये नहीं होना था, वो होना था, ऐसा करना था, ऐसा नहीं करना था, कुरान में ऐसा होता तो हम मान लेते, ऐसा नहीं होता तो मान लेते। अब कुरान में कमी निकालने लगे। तो इंसान की ये फितरत है, इंसान जब किसी चीज़ का मद्दे मुकाबिल नहीं ला सके तो इंसान क्या करता, ऐसे ही मामला करता कि उसके अंदर खामी निकालता। एक उसकी मिसाल कैसी है, एक आदमी क्या करा, पेंटिंग बनाया, खूबसूरत पेंटिंग बनाया, बना के लटका दिया, लगा के बोला भाई ठीक है, ज़रा इसमें कोई कमी है, अगर कोई इसमें मिस्टेक्स है तो कोई क्या कमी हो सकती है, और क्या हो सकता बोलिए। अब एक आया आके बोला नहीं ऐसा नहीं होना था, वो बोला वैसा नहीं होना था, उन्हें बोला ये नहीं होना था, वो नहीं होना था, हर कोई तनकीद कर रहा, हर कोई बोल रहा, कोई अच्छा नहीं बोल रहा, सब बुराइयाँ बोल रही। तो उन्हें क्या करा, पेंट और प्रिंट का जो ब्रश था उन्हें हाथ में दे दिया, भाई ठीक है जहाँ गलती है ज़रा सीधा कर लो। अरे ये नहीं हो सकता, भाग्य पूरे। तो इंसान की फितरत होती है, इंसान जो है जो चीज़ खुद नहीं कर सकता तो दूसरे को करता हुआ नहीं देख सकता, उसमें कमी निकालता है, जवाब तो नहीं ला सकता, उसको बराबरी नहीं कर सकता तो उसमें फिर कमी निकालता, उसमें मिस्टेक्स है, उसमें ऐसा नहीं होना था, वैसा नहीं होना। मुश्रिकी ने मक्का भी वही करने लगे, बोले ऐसा नहीं, कुरान में पहली बार आए, पहले मैंने अर्ज़ किया, आए आके बोले कुरान में तीन हर्फ नहीं रहना था, बोले थ्री वर्ड्स नहीं रहते अगर तो हम कुरान को मान लेते थे, कुरान अल्लाह का कलाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा वो कौन से है, हुजुआ सुखरिया कुबार, तीन हर्फ नहीं होना था, थ्री वर्ड्स अगर थ्री लेटर्स नहीं रहते मान लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले पक्का, और पक्का मान लेते। बोले ठीक है आप एक काम करो, अब आप इल्ज़ाम लगा रही हैं अच्छे नहीं है लेटर्स, लिटरेट वर्ड नहीं है, फुसहा अल्फाज नहीं है, मेरे पर लगा रहे हैं, मैं बोलूँगा तो आप नहीं मानेंगे, तो एक काम करो आप लोग ही बोलो किसके पास जाके अपन डिसाइड करेंगे ये अच्छे वर्ड है या नहीं है। बोले नहीं नहीं हमारे पास तो लैंग्वेज ख़राब हो गई, मक्के में शहर में एक हमारा बूढ़ा एक रहता है पहाड़ों में, उन्हें सब छोड़ छाड़ के चले गया लैंग्वेज बचाने के लिए, ज़बान बचाने, उसके पास जाके पूछेंगे। बोले चलिए गए, वो बूढ़ा आदमी नाबीना है, अंधा है, बैठा हुआ है पहाड़ों में, गए जाके बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुम ठहर जा, ठहर गया, इजलिस बैठ जा, बैठ गया, कुम ठहर जा, ठहर गया, इजलिस बैठ जा, बैठ गया, दो बार हो गया, तीन बार हो गया, चौथी बार आपने फरमाया कुम ठहर जा, वो सब गुस्से में आ गया, कोई रीज़न नहीं है, कुछ भी नहीं है। अब बच्चे कुछ अगर हम मैं चूँकि पढ़ाए हुआ हूँ बच्चों को तो पता है, अगर क्लास में हम बच्चों को बोले स्टैंड अप बोले अगर भाई बाहर भी वैसे ही स्टैंड अप, तो बच्चा पहला सवाल व्हाट डिड आई डू, मैं क्या करा, मेरे को एक ठहरा रहे हैं, हमने करा क्या था। तो इंसानी फितरत है, तो बगैर कोई वजह के तीन बार उठा दिए, तीन बार बिठा दिए, उसको बूढ़ा है, नाबीना है, अंधा है,
बोलने लगा या मोहम्मद अतजअलनी अना शेखुल कुबार अतजअलनी सुखरिया वजअलनी हुजुआ। के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप क्या कर रहे हैं, आप मेरे साथ अतजअलनी सुखरिया क्या मेरे साथ ठट्टा मजाक कर रहे हैं, वजअलनी हुजुआ मेरा मजाक बना रहे हैं, अना शेखुल कुबार मैं बहुत बड़ा बूढ़ा आदमी हूँ। मैं तीन हरूफ पूछने गए थे कि ये वर्ड्स अच्छे हैं या नहीं है, मगर वो तीन वर्ड्स उसके बोलने से पहले उसने एक ही सेंटेंस में तीनों लफ्ज़ को इस्तेमाल कर लिया, वापस आ गए। तो मतलब मसला ये था कि कुरान में मेखे निकालते ये लफ्ज़ ऐसा नहीं होना था, ये ऐसा नहीं होना था। एक हजरत कौन है, डॉक्टर हमीदुल्ला है, डॉक्टर हमीदुल्ला हैदराबाद ही के हैं, हमारे को नहीं पता हैदराबाद के लोगों ने क्या क्या काम किया। हैदराबाद के थे, जामे निज़ामिया के, जामे उस्मानिया से पढ़े, उनके हाथ पर हज़ारों लोगों ने ईमान लाया। फ्रेंच लैंग्वेज सीख के जाकर, फ्रेंच सीख के पहला कुरान का ट्रांसलेशन फ्रेंच लैंग्वेज में करे डॉक्टर हमीदुल्ला, डॉक्टर हमीदुल्ला नाम है उनका। शादी भी नहीं, कुछ भी नहीं करे, ज़िंदगी पूरी लगा दी, हज़ारों लोग उनके हाथ पर ईमान लाए। उनके पास एक म्यूज़िक बजाने वाला आया, म्यूजिशियन जो होता उन्हें आया आके बोला कि भाई मैं कुरान को पढ़ा हज़र, पूरी कुरान जो है पूरी कुरान मेरी जो लैंग्वेज है उसका अपना, हर कोई हर है जिसकी नज़र जैसी वैसा नज़र आता है, मजनू नज़र आता आती है, लैला नज़र आता है, यानी जो जिस नज़रिए से देखा वो नज़रिए से उसको नज़र आएगा, जो एंगल से आदमी की नज़र होगी। कारोबारी पेशा है तो कारोबार के अतबार से हर चीज़ को वही नज़रिए से देखेगा, कोई बिजनेस कोई जॉब करने वाला गवर्नमेंट सर वो हर चीज़ उसी नज़र से बोला। पूरा कुरान पढ़ लिया हजरत, नहीं कुरान पूरा जो मेरे म्यूज़िकल जो नोट्स रहते हैं वो नोट्स के अतबार से परफेक्ट है, मगर एक जगह गड़बड़ हो रही है हजरत, एक जगह जो है थोड़ी एक जगह कमी है खाली, मेरे हिसाब से एक जगह फिट नहीं बैठ रहा मेरा जो म्यूज़िकल नोट्स जो होते वो क्या रहता नहीं मालूम, वो लिखे हुए रहते सामने देख के बजाते हो लाऊँ क्या क्या कि उतरे हुए रहते डिज़ाइन वो नोट्स बोलते हुए। तो बोले पूरे नोट्स तय हो रहे हैं, एक जगह गड़बड़ आ रही है। तो डॉक्टर हमीदुल्ला साहब बोले वो कौन सी जगह है, बोले सूरह नसर है, इज़ा जा नसरुल्लाह वल्फतह ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, यहाँ तक बराबर है। فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا, यहाँ पर जो है एक जगह खाली सूरह तौबा सूरह नसर में एक जगह गड़बड़ है, वरना तो पूरे सही हैं, हर जगह बराबर आ रहा मेरे पास। बोले क्या मसला हो रहा, तो वो कहने लगे कि भाई यहाँ पर जो है इज़ा जा नसरुल्लाह वल्फत ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا, तो वल्फत है वहाँ पर हा के साथ, और यहाँ पर जो है अफवाजा पे रुक रहे हैं, आप अफवाजा पे रुक जा रहे हैं, या फिर तो आपने फरमाया एक काम करो अब थोड़ा तब्दील करो पढ़ने का अंदाज, इज़ा जा नसरुल्लाह वल्फत ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا, अब पढ़ो। अरे बराबर आ गया, तो यहाँ पर एक मसला है कुर्रा के नज़दीक, बास कुर्रा बोलते हैं अफवाजा पे रुकना, बास बोलते नहीं रुकना, क्योंकि लाम अलिफ भी है वहाँ पर नहीं रुकना, रुकना काम हो तो फसबिह पे जाके रुकना, आगे जाके रुकना वहीं फौरी तौर पे नहीं रुकना। तो बोले अब ये हिसाब से जो आप बताए वो तरीके से पढ़ा तो बराबर आ गया। तो मतलब ये कि हर दौर में कुरान पर एतराज़ हुआ है और कुरान ने खुद उसका जवाब खुद दिया है, हमारे कोई काम नहीं है, कोई हमारा बड़ापन नहीं है, हमारी कोई खिदमत नहीं है। अब जो लोग इस पे मेहनत कर लेंगे जवाब देने में अल्लाह ताला उनके लिए दुनिया और आखिरत की भलाइयां आता फरमाएगा, मगर कुरान हर दौर में अपने ऊपर होने वाले हर चैलेंज का जवाब कुरान ने खुद दिया है। अब वो लोग ढूंढ के एक बात लाए, क्या भाई कुरान अगर इतना अल्लाह का बड़ा कलाम है, इतना अजीम कलाम है, अल्लाह का नाजिल करदा है, तो उस मुबारक इतने बड़े कलाम में छोटी छोटी मिसालें दी गई, कभी मच्छर की मिसाल दे रहे हैं, कभी मक्खी की मिसाल दे रहे हैं, कभी मकड़ी की मिसाल दे रहे हैं, ये नहीं रहना था, ये छोटी चीज़ अल्लाह के कलाम के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, अच्छी चीज़ नहीं है, ये बड़ा कलाम है, बड़े का कलाम है, तो मिसालें भी बड़ी बड़ी होना था, ये छोटी छोटी हल्की फुल्की अनकबूत सूरह, एक सूरह का नाम ही थे पूरा मकड़ी, लबैतिल अनकबूत व इन्ना औहनल बुयूती लबैतिल अनकबूत फरमाया, सबसे कमज़ोर घर किसका होता, मकड़ी का था, मकड़ी का जाला होता, उसका अल्लाह ताला ने एक सूरा नाजिल फरमाया, नमल चींटी, चींटी साहब उसकी क्या हैसियत है, उसके ऊपर एक सूरा मुकम्मल, उसका जिक्र कुरान में, अले इतना बड़ा कलाम है, मक्खी सूरे अंबिया में जिक्र, या अय्युहन्नासु ज़ुरिब मसलुन फस्तमिउ लह, क्या ये लोगों गौर से सुनो, अल्लाह ताला एक मिसाल दे रहा है, इन्नल्लज़ीना तदउना मिन दूनिल्लाहि लन यखलुकू ज़ुबाबन,
जो लोग अल्लाह को पुकारते ना, वो लोग एक मक्खी नहीं बना सकते। मक्खी छोटी चीज है, मक्खी दस मार लेंगे मगर बना एक नहीं सकते। मक्खी तो दुर्गा है, उसका पर नहीं बना सकते। वो तो वही असलुबाब लाइस्तम, अगर मक्खी उनके भगवानों के जो चढ़ावे है जिसको चढ़ाए उनके पास से कुछ खा के ले गई तो उसके पास से ले नहीं सकते वापस। भाई कुत्ता है, बिल्ली है, गोश्त की बोटी लेके गई, आप मारे तो उन्हें छोड़ के भाग देंगी? हो सकता, हो सकता। कुत्ता कुछ चीज़ लेके भाग रहा, आप मारो छोड़ के भाग देगा? बड़ा है कुत्ता, इतना बड़ा है, बड़े बड़े नस्लों के तो बड़े होते। कुत्ता है वो आप कर लेंगे, मगर मक्खी कितनी है, इतनी छोटी है। उन्हें कहीं बैठ गई उनके चढ़ावों पे, मिठाई की थी, रखते ना सब रखते, मिठाई है, मिठाई पे बैठ गई, बैठ के उसका खाली मिठाई थोड़ी अब ले सकता कोई। मक्खी कुछ मारना पड़ता, अगर मारना है तो मार भी दिए तो वो नहीं निकाल सकते। अल्लाह ताला फरमाई यस्लुब हुमुज ज़ुबाबु, अगर मक्खी कोई चीज़ ले ले शैअन, कोई चीज़, ला यस्तनक़िदुहु मिन्हु, उनसे वापस वो ले भी नहीं सकते। ज़ौफ़ अत्तालिबु वल मतलूब, मांगने वाले भी कितने कमज़ोर है, जिससे मांगा जा रहा है वो भी कितने बेबस और मजबूर है। तो मिसाल दी अल्लाह ने, यहाँ पर अल्लाह ताला ने मच्छर की मिसाल दी। मच्छर, इन्नल्लाहा ला यस्तही अन यज़रिबा मसलन मा बऊदतन फमा फौक। तो ये जो एतराज़ आया कुरान पर, अल्लाह ताला उस एतराज़ का जवाब यहाँ पर दे रहा है। अल्लाह बता रहा है असल अल्लाह का के लिए सजावार नहीं है कि वो इतने छोटे छोटे मिसालें दे, मगर आदमी जो चीज़ समझ सकता है, आदमी की जो फिक्र होती है, जो जहन होता है, वो जहन यानी सबसे लेवल दर्जे का आखिरी दर्जे की जो मिसाल होती है वो दी जाती है ताकि समझ में आ जाए। बच्चों को जब टीचर समझाता, मैथ समझा रहे हैं तो उस्ताद क्या करता, सबसे आसान जो मेथड होता वो यूज़ करता कई को, ताकि क्लास में जो सबसे लो लेवल का बच्चा है वो समझ जाए। अब बड़ा बच्चा बोल रहा, अच्छा पढ़ा हो, क्या सर इतनी छोटी मिसाल दे रहे, सर को कुछ भी नहीं आता, जान दो मैं छोड़ के चले आता हूँ, नहीं जाता हूँ। उसको भी मालूम है कि कॉन्सेप्ट ईजिली सबके लिए क्लियर हो जाता, यानी क्लास में एक टॉप का होता, एक 100% स्टूडेंट, एक 90%, एक 70, एक 60, एक 40, एक 10 5 10 वाला भी रहता। तो उस्ताद की नज़र क्या रहती, सबसे आसान दिया तो कॉन्सेप्ट ईजिली क्लियर हो जाता। आप भी देखते हैं सबसे छोटी मिसाल देते, आसान मिसाल जो है वो दी जाती ताकि उसके ज़रिए से आपका फार्मूला समझ में आए। अल्लाह ताला भी सबसे हकीर चीज़ की मिसाल इसलिए देता ताकि वो समझ के कम इंसान अकल हासिल कर ले कि भाई समझ में आ रही, मक्खी है भाई, छोटी मक्खी है, अगर वो किसी का खाना खा ले, ले ले तो हम उसे वापस नहीं ले सकते, ना पैदा कर सकते, ना ले सकते कुछ। इंसान कितना मजबूर और बेबस है, कितना मजबूर और बेबस है। कुछ वक्त तो वो भी आ जाता है, इंसान के जिस्म पे मक्खी बैठ गई तो उड़ा भी नहीं सकता इंसान, हाथ छल हो गया मिसाल के तौर पर, फालिज है, मक्खी बैठो कुछ भी बैठो, मच्छर काट ले रही, खामोश छोड़ देना पड़ता, कुछ भी नहीं कर सकता इंसान, इतना बेबस और मजबूर है इंसान। अल्लाह ताला यहाँ पर उसकी मिसाल दे रहा है, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला यस्तही, अल्लाह बुरा नहीं समझता, अल्लाह को हया नहीं आती, अल्लाह कोई उसमें हया महसूस नहीं करता अल्लाह ताला। अय्यदरीबा, और हया किसको कहते हैं, हया मॉडेस्टी कहते हैं, मॉडेस्टी, शेम, शर्मो हया जो उर्दू में भी कहते हैं हम, वो बनी है, बना है हया से, ज़िंदगी से। तो पता चला कि हया, शर्मो हया का ज़िंदगी से ख़ास ताल्लुक़ है, इसीलिए फरमाया ये ला ईमान लिमन ला हया अला, जिसके पास हया नहीं है उसके पास ईमान नहीं है। ईमान का लाजमी जुज है, अगर हदीस पाक में भी, अगर आदमी शर्म महसूस नहीं करता कोई काम करते हुए, फसना माशिक था, जो चाहे करे, फिर अल्लाह को कोई परवाह नहीं। अगर आपको कोई काम गलत करते हुए हया महसूस नहीं हो रही, शर्म नहीं आ रही, तो अल्लाह फरमा रहे फसना माशिक था, जो चाहे करो, फिर अल्लाह को कोई परवाह नहीं है। तो हया का इंसान की जिंदगी से खास ताल्लुक है, दोनों के लिए जरूरी है। हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, हया और ईमान दोनों साथी है, दोनों साथी है, जब हया चले आती तो ईमान भी खुद ब खुद चले आता, दोनों दोस्ता हैं, ये दोस्त रहा तो वो दोस्त भी रुकता, ये दोस्त चले गया तो वो भी दोस्त चला जाता। तो हया सिर्फ, मैं इससे पहले भी कहूँ कि हया जो है कोई खाली लड़कियों के लिए नहीं है कि बुरख़ा पहन लेना बस, उन हिजाब में रहना, ये इसका नाम हया नहीं है। हया हर इंसान में होती है, वो क्या है, जब आदमी कोई काम गलत कर रहा है तो उसका नफ्स और दिल मलामत करता है, ये हया है, इसका नाम हया है। कोई आप बुरा काम कर रहे हैं, अच्छा काम करो तो खुशी होगी। एक सूफिया, मैं गुज़िश्ता आयत की बात भूल गया, जो मैंने आयत गुज़िश्ता दर्स में पढ़ी थी वो ये कि भाई कल क़यामत में जन्नत में एक मेवा पेश किया जाएगा, आदमी खाएगा,
खा के बोलेगा अरे ये तो टेस्ट जाना पहचाना है, खाया हुआ है, अभी खाए थे, नहीं नहीं ये दूसरा है खाओ, वो खाएगा। तो एक मेवे के 70 किस्में होंगी, शक्ल 70, सेब है मिसाल के तौर पर 70 टाइप्स के सेब होंगे, हर एक का टेस्ट अलग होगा। एक तो ये आम तफसीर होगी। सूफिया किराम क्या फरमाते हैं कि आदमी जब इबादत करता है तो उसको एक लज्जत महसूस होती है। आप नमाज पढ़े, ये इंसान की फितरत में है, कुल्लु नफ्सिन यूलदु अलल फितरा, हर आदमी फितरत पर पैदा होता है। व अबवानी व हिदानी व युनस्सिरानी व युश्रिकानी, कि उसको जो है लोग क्या करते हैं, जो यहूदी, कोई माँ बाप उसको यहूदी बना लेते हैं, कोई नसरानी बना लेते हैं, कोई मुशरिक बना लेते हैं, मगर आदमी तो फितरत पे पैदा होता है। आदमी इबादत करता है तो एक खुशी होती अंदर से, आप कोई अच्छी बात सुने आपके अंदर खुशी महसूस होती, आपकी नफ्स रूहानियत बढ़ जाती, आपके कभी आँख से आंसू रवा हो जाते, कभी जिस्म पर रोंगटे खड़े हो जाते, दिल को लग जाती बात, तो उसका एक जो टेस्ट होता वो एक अपना टेस्ट है। वो आदमी गुनाह करता, गुनाह करा तो उसका नफ्स मलामत करता, अरे ये गलत काम करा मैं, उसका दिल बुरा जानता, ये भी एक टेस्ट है। नेकी का भी एक टेस्ट है, बुराई का भी एक टेस्ट है। जब क़यामत के दिन बंदे को अल्लाह ताला जो जन्नत में मेवे दिए जाएंगे, जब वो टेस्ट करेगा तो बोलेगा अरे ये तो वही टेस्ट है जो इबादत करने पर हमें दुनिया में मिलता था। नमाज पढ़े तो जो मज़ा आता था, दिल को सुकून मिलता था, रूहानी जो खुशी महसूस होती थी, ये वही टेस्ट है। ये अल्लाह वाले जिस है जिसकी नज़र जैसी वैसा नज़र आता, देखने वाले को मच्छर भी बुरा दिख रहा, अल्लाह वालों को देखने में क्या नज़र आ रहा, बोले जन्नत में मल फल खाएगा आदमी, खा के बोलेगा अरे ये तो वो टेस्ट है जो इबादत का मिलता था हमारे को, नमाज पढ़े तो, सदका किसी की मदद करे तो, जो अंदर से खुशी महसूस होती आदमी को, आदमी अपने आप को बहुत सुकून महसूस करता, जिक्र करे आप दिल को सुकून मिल रहा, जो ये सुकून मिल रहा है वो सुकून कल क़यामत में जन्नत में जाने के बाद जो नेमतें मिलेगी ना, तो वो सुकून मिलेगा। हालांकि जन्नत का आप हदीस पाक में मा आइन रात वमा उज़ुन समियात, ना किसी आँख ने वो नेमतें देखी है, ना कान ने वो सुनी है, अल्लाह वो अता फरमाएगा, मगर फिर भी इंसान को क्या रहता, अरे भाई ऐसी चीज़ रहे जो नज़र आ रही, ताकि इंसान उससे तशबीह दे लेता, मेवा खाता दिन भर खा रहा पी रहा, उसकी मिसाल दी गई। हूरें हैं, खूबसूरत औरत, हूरुन आइन, बड़ी बड़ी आँखें वाली खूबसूरत, उसकी मिसाल दी गई। तो अल्लाह ताला मिसालें दे दे करके समझाता है, ए बंदो देखो जो तुम दुनिया में देख रहे हो उसी किस्म की नेमतें अल्लाह ताला तुम्हें, उस किस्म वैसी होगी मगर उसका ना टेस्ट दुनिया के वैसा रहेगा, ना कोई चीज़ से आप दुनिया से कंपेयर ही नहीं कर सकते। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है इन अल्लाह ला यस्तहयी, अल्लाह ताला शर्म व हया महसूस नहीं करता, अल्लाह बुरा नहीं जानता। अय यज़रीबा मसलन, कि कोई मिसाल दे, ले आए मिसाल, मा बाउज़तन, मा इबामिया, यानी कोई भी हो, छोटी सी छोटी, यानी अदना दर्जे की भी कोई बात है अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, छोटी से छोटे दर्जे की भी कोई मिसाल है तो अल्लाह पेश करने से नहीं शर्माता, उसको क्या शर्म है, सिर्फ पैदा किया हुआ उसका, हम भी उसी, वही उसी के है, वो भी उसी के है, भाई हम समझ रहे हैं मच्छर छोटी चीज़ है, क्या पता अल्लाह के नज़दीक उसका क्या मकाम, क्या पता अल्लाह के नज़दीक उसका क्या मकाम, हम समझ रहे हैं मच्छर अरे छोटी चीज़ है, कुत्ता अरे गया हुआ है, बल्कि क्या पता कुत्ता हमारे ऊपर बोल रहा हूँ अल्लाह के सामने, अल्लाह ये इंसान क्या कर रहे हैं, हो सकता है उन्हें कंप्लेन कर रहा हूँ अल्लाह के सामने। हमारी एक हिकायत है हज़रत मूसा अलैहि सलाम के बारे में, हज़रत मूसा अलैहि सलाम अपने फ़र्श पर लेटे हुए हैं, लेटे लेटे उनकी नज़र छत पर पड़ी, दीवार पर पड़ी, तो एक चिपकली सिपलक है, चिपकली दीवार पर नज़र आई, तो चिपकली देखने के बाद वो हज़रत मूसा अलैहि सलाम के जहन में ख़्याल आया, अल्लाह मैं हर बार लेटता हूँ तो इसको देख रहा हूँ, कोई कामकाज तो है नहीं, इधर जा रही कीड़े खा ले रही, उधर जा रहे पतंगे खा ले रही, बेकार क्यों पैदा किया तू बेकार इसको, कोई काम तो इसका मकसद पैदाइश का नज़र नहीं आ रहा, चलो भाई शेर है उससे शिकार कर रहे हैं, कुत्ता है शिकार कर रहा, बकरी है काट के खा रहे हैं, इसको तो ना खाने का है ना उल्टा मारने का हुक्म है। चिपकली को बच्चे है बोल रहा हूँ मैं, हदीस पाक में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो पहले वार में मारा उसको सबसे ज़्यादा नेकी मिलती, एक ही अटैम्प्ट में, फर्स्ट अटैम्प्ट फर्स्ट शॉट में ख़त्म उसका सबसे ज़्यादा नेकी, दूसरे में मारा तो उसको आधा सवाब, तीसरे में मारा तो उसको पाव सवाब। चिपकली को मारने का हुक्म है हदीस पाक में, हज़रत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा घर में डंडा रहा करता था जिससे वो चिपकलियाँ मारा करती थी, पूछा क्यों, तो बोले ये वही जानवर है जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग में फूंक मार करके भड़का रही थी चिपकली। तो बहरहाल मैं अर्ज़ कर रहा था कि हज़रत मूसा ने कहा चिपकली बेअबस पैदा किया, क्या बेकार है, कोई कामकाज तो है नहीं, कीड़े खा रही पतंगे खा रही इधर से उधर उधर से इधर, तो हज़रत अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा की तरफ वही फरमाई और फरमाया मूसा
तुम उसके बारे में बोल रही, उन्हें तुम्हारे बारे में मुझे शिकायत करती है। अल्लाह तूने मूसा को बेकार पैदा किया, काम का कुछ करता नहीं, यहीं पड़ा हुआ रहता है। तो हम समझते दूसरा बेकार है, मगर क्या पता किसकी अल्लाह के नज़दीक क्या मकाम है। अल्लाह फरमाता है अफहासिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, अल्लाह ने कोई चीज़ को बेकार पैदा नहीं किया, हर एक का एक मकसद है पैदाइश का, वो क्या है वो अल्लाह बेहतर जानता है, उसको ही मालूम है क्या मकसद है। तो अल्लाह फरमा रहे माँ चाहे वो हकीर से हकीर चीज़ ही क्यों ना हो, छोटी से छोटी मिसाल ही क्यों ना हो, बऊज़तन उसमें की एक मिसाल मच्छर है, अल्लाह देगा, अल्लाह को कोई शर्म नहीं है, शर्म नहीं आती अल्लाह को, अल्लाह हया नहीं करता, अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता चाहे वो छोटी से छोटी दर्जे की कोई मिसाल दे। क्यों देता है? ताकि हमें समझ में आए, देखो मच्छर, देखो मच्छर है, मैं ऐसा बैठा हुआ हूँ आपके सामने हूँ, मुझे नहीं पता पीछे क्या चल रहा, पीछे क्या है नहीं मालूम, मुझे क्या हो रहा नहीं मालूम, कोई अगर आगे पीछे ठहरे मुझे नहीं पता चलता, मगर आप कभी गौर करो, आप मक्खी हो या मच्छर हो बैठे हुए हैं, वो लोग उस तरफ रुख है उनका, मगर आप पीछे से भी अगर मारने के लिए जाओ उड़ जाते। उनको अल्लाह ताला ने जो रोटेशनल कैमरे लगाए हैं उनकी आँख में, कैमरा आज समझना इंसान को आसान हो गया है, कैमरा रोटेशनल कैमरा रोटेट हो रहा, इधर से उधर रोटेट हो रहा, उधर से इधर 360 डिग्रीज रोटेट हो रहा, अल्लाह ने उनकी आँखों में रोटेशनल कैमरा लगाया हुआ है, रोटेशन होता है पीछे का देखते आगे का सब देखते, उनका डंक देख लो आप, डंक मार के खून चूस लेते, कोई इतनी बारीक सुई आज तक पैदा नहीं हुई, सुई से आप इंजेक्शन समझ में आ रहा है आप, सुई से देखे इंजेक्शन ब्लड ले रहे हैं, डंक मारते उतनी बारीक आज तक नेडल नहीं बन सकी, डंक मारे फोन को सक कर लेते, एक ही मिनट में सेकंड्स में बैठते चूसते उड़ जाते, और उनकी बखा उसी से, उनकी बखा जिंदा रहना, वो ले उतनी देर में ही लेके खून चूस भी लेते, अपने अंदर कोई बीमारी है तो वो छोड़ भी देते, डेंगू वगैरह उससे तो होता काटने से, अपना मर्ज छोड़ देते अंदर। तो ये अल्लाह ताला ने उनको पता है कौन सी हार्ड स्किन पे नहीं बैठते, आप कभी नहीं देखे होंगे हथेली पे आके मच्छर नहीं बैठता आपके, आप गौर करिए कभी हथेली पे नहीं बैठता मच्छर, इधर नर्म स्किन जहाँ होती वहाँ, क्योंकि जहाँ से ईजीली कुरान खून निकाला जा सके। अल्लाह हम समझ रहे हैं छोटी चीज़ है, मगर वो उसकी तख्लीक में गौर करो, उतनी छोटा जानवर है जिसकी कोई दिखने में हकीकतन कोई हैसियत नहीं रहती, उस जानवर में भी अल्लाह ताला ने क्या नहीं कमाल पैदा फरमाया, फरमा रहे बऊज़तन मच्छर है, बऊज़ुन बऊज़ा दोनों भी उसी के लिए इस्तेमाल होते हैं, मच्छर की मिसाल ले लो फमा फौका, और अल्लाह ताला शर्म नहीं करता उससे भी ऊपर की मिसाल, यानी उससे भी कमतर दर्जे की मिसाल देने से अल्लाह नहीं हिचकिचाता, अल्लाह को कोई शर्म महसूस नहीं होती, अल्लाह कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं होती, चाहे वो मच्छर की मिसाल दे या उससे छोटी अदना दर्जे की मिसाल दे, अल्लाह के लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मगर क्यों देता मिसाल? ताकि अहले ईमान इंसान जिसको भी अक़ल है उन्हें समझ जा सकता। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू, तो वो लोग जो ईमान लाए, फ़यालमूना तो वो जानते हैं, अन्नहुल हक़ मिन रब्बिहिम, दर हकीकत हक़ अल्लाह ही की तरफ से है, जो हकीकत है अल्लाह की, जो तख्लीक़ का जो हक़ है, वो हक़ का जो पहचान है, वो जानना है, वो अल्लाह ही की तरफ से, अहले ईमान समझ जाते हैं ये अल्लाह की तरफ से है। वो अम्मल लदीन कफरू, और जो लोग कुफर पर अड़े हुए हैं, ईमान नहीं लाए हैं, जो मुनकिर है, फ़यकूलूना तो वो कहते हैं मादा अरादल्लाह, अल्लाह ने ये क्या इरादा कर लिया है, बिहादा मसला इस अदना दर्जे की मिसाल देकर, ये क्या अल्लाह ने क्या इरादा किया, अल्लाह की क्या मर्ज़ी है, ये छोटे छोटे मिसालें दे रहा है। अहले ईमान होता है हर चीज़ में वो अल्लाह की कुदरत को देखता है, अल्लाह व तफक्करून फ़ी खल्क़ अस्समावाति वल अर्ध, ज़मीन व आसमान में गौर व फ़िक्र करना ये इंसान की ईमान की पहचान है, इंसान तदब्बुर करे तफक्कुर करे हर छोटी चीज़ जो अल्लाह ने पैदा फरमाई है, क्यों पैदा की, कैसे पैदा की, किस वजह से पैदा की, ये अगर आदमी समझ जाएगा तो अल्लाह का क़ुर्ब हासिल होगा। उलमाए किराम फरमाते हैं कि आदमी का कई नवाफिल पढ़ने से बेहतर ये है कि आदमी एक मरतबा अल्लाह की तख्लीक में गौर व फ़िक्र करे। शैतान आपको इबादतें करने से नहीं रोकता, अल्लाह की गौर व फ़िक्र करने से बंदा अल्लाह के ज़्यादा करीब होता। कोई चीज़ को अगर आप अच्छा समझ जाएंगे ना, अच्छी तरह उसको जान लेंगे, परख लेंगे, तो आपको पढ़ना पढ़ाना समझना उसके लिए आसान हो जाएगा। अगर आप वो चीज़ को ही नहीं समझे, मैं एक चीज़ है एक सब्जेक्ट मैं खुद नहीं समझा तो आपको क्या समझाऊंगा। तो जब बंदे को अल्लाह का की मारिफत, अल्लाह का इरफान, अल्लाह को पहचान लेता है, तो उसके बाद उसके लिए इबादत करना आसान हो जाता, इबादत का लुत्फ़ भी आता, मज़ा भी आता फिर, क्योंकि सोच समझ के कर रहा है बंदा इबादत। अभी तो ना जानी है ना समझ ही है बस, हमारी जो आजकल जो हम जो इबादतें कर रहे हैं ना, वो अगर आप कह लें तो हमारी रिचुअल्स है, अगर हम उसको डिस्क्राइब करें हमारी इबादतों को,
रस्म और रिवाज है, रस्म रसूमात बन गई है, रस्म के तौर पर इबादत हो रही, माफ़ फरमाना हमारी जितनी इबादतें हो रही है ना एक रस्म के तौर पर हो रही है। क्या रमज़ान आया, हाँ रोज़ा रखना है, बस ख़त्म, सुबह से शाम तक भूखे रहना है, रोज़ा रहना है, बस ख़त्म। उसमें गाली भी चल रही, गलौज भी हो रहा, चोरी भी हो रही, 10 रुपये का माल 50 रुपये में भी बेच रही, सब चल रही, ख़राब भी है तो छुपा के बेच दे रही, धोखा सब चल रहा, रोज़ा है फिर माशाल्लाह से, रोज़ा अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा हूँ, रोज़ा भी चल रहा, झूठ भी चल रही, चोरी भी चल रही, गबन भी चल रहा, धोखाधड़ी भी चल रही, गाली गलौज भी चल रहा, आँख भी जा रही बुराई की तरफ, दिल भी जा रहा, जिस्म भी हो रहा है तो वो भी हो रहा है, सब बुराई की तरफ सब जा रहे हैं, फिर क्या, नहीं रोज़ा है, नमाज है, नमाज पढ़ रही, नमाज पढ़ते ही बाहर निकले किसी को गाली देना, ठहर जा रहा, टोपी उतार के गाली देता हूँ, टोपी पहन के नहीं, टोपी उतार, बावजू है माशाल्लाह, अब भी नमाज अदा हुई बाहर निकले टोपी उतार के गाली दे रहे, तो क्या फिर नमाज का फ़ायदा क्या हुआ आपका, नमाज पढ़ रहे निकल के बाहर निकलते ही वही बेहयाई की चीज़ देख रहे, फ़ायदा क्या हो रहा, जबकि कुरान क्या कह रहा, इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, बेशक नमाज बुराइयों से, फहुश और मुनकरात से बचाती है। आप नमाज भी पढ़ रहे हैं, फहुश काम भी कर रहे हैं, फिर नमाज का फ़ायदा क्या हुआ? तो मतलब ये कि हमने बंदगी नहीं, हमने सिर्फ इबादत को रस्म बना लिया है, करना है, दंड बैठक है, चलो करना है बस, ख़त्म, नमाज हो गई, ख़त्म हो गया, कुछ थोड़े अफ़ाल कर लेना, थोड़ा रकात बांध लिए, ठहर गए, रुकू सुजूद कर लिए, हो गया, नमाज हो गई, उसकी रूह क्या है वो नहीं पता, वो कहीं खुल गुम गई है हमारे पास, रूह गायब हो गई, नमाज है ठीक है, बिला तशबीह, गैरों को भी देख रहे हैं, वो लोग भी जाते हैं अपना घंटन सो कर लिए आ गए, बिला तशबीह बोल रहा हूँ, हकीकत क्या है, क्यों कर रहे हैं उनको खुद भी नहीं मालूम होगा। माफ़ फरमाना, हमारे पास भी हमने इबादतों को सिर्फ रस्म और रिवाज की हद तक रख दिया है। उमरा है करना, हो चलो जा रहे हैं उमरा, ज़बरदस्त जा रहे हैं, अल्लाह ताला पैसे दे दिया उमरे के लिए, चले आ रहे हैं उमरा कर रहे हैं, आ जा रहे हैं, बाद ऐसे भी है उमरा करके आ जाने के बाद कोई मसला रहा तो पूछ रहे हैं, ऐसा होता नहीं, ऐसा नहीं, हम आ जाके, एक साहब मेरे साथ हज में उमरे में हुआ, गुज़िश्ता उमरे में मेरे, एक खातून है, उनका लड़का लड़की 3 लोग हैं, माशाल्लाह कोई छोटे नहीं पा रहा, खातून तो बड़ी ही है, बच्चे भी दोनों जवान हैं, हमारी अपनी होटल में जो मक्के में है, बिल्कुल मक्के कावे से, मैं समझता हूँ हरम पाक से एक 5-8-10 मिनट की दूरी पर है, उस होटल में वालदा बेटा बेटी बगैर एहराम बांधे हुए वहाँ तक होटल तक आ गए हैदराबाद से। मैं बोला भाई आप बच्चा मेरे से कोई बोल दिए तो फिर मेरे को पता चला कि भाई साहब ऐसा यहाँ पर बोल, तो खाने पे हम बैठे हुए थे, वो आए हमारे पास होटल में आकर पूछे साहब ऐसा ऐसा हम आ गए अब क्या करना। मैं बोला भाई या अगर आप यहाँ से अहराम बांध रहे हैं तो दम देना, फौरी दम दे के अहराम बांधना, नहीं तो सीधा मीकात जाना, हिल भी नहीं, मीकात पलट कर चले आना बाहर, चाहे मुजदलिफा जाओ 400 किलोमीटर, या नहीं तो फिर आप सैल कबीर चले जाओ, सैल सगीर चले जाओ, या राबिख चले जाओ, या जोफा जाओ, बहरहाल मैंने कहा अभी आ रही अली जाओ, जहाँ जाते जाओ मीकात जाना, जाके अहराम बांध के आना। अरे नहीं मोल साहब उतनी दूर नहीं होता, उतनी दूर जाना कैसा जाएंगे, 400 किलोमीटर का सफ़र करके कैसा जाएंगे, नहीं हो सकता। मैंने कहा भाई दम दो फिर, नहीं साहब नहीं होता, अल्लाह माफ़ करने वाला है। मतलब फिर मसला ही क्यों पूछे मेरे से, मसला ही क्यों पूछे। तो रूह जो है असल, वो रूह बाजू हट गई, अपनी मर्जी, हाँ मर्जी में आया चलो कर लिए, तो मतलब क्या, हमने इसको एक रिचुअल बना लिया, रस्म बना लिया इबादत को, चलो सब जा रहे हैं हम भी जाना है, पैसा आ गया मक्के को जाके आएंगे, चलो ठीक है काबा देख लेके आएंगे, थोड़ी शॉपिंग वॉपिंग कर लेंगे, थोड़े फोटो सेल्फीज बना लेंगे, आ जाएंगे, हो गया, ये रस्म बन गई है हमारे पास, चीज़ों को हमने इबादतों को रस्म बना लिया है। क्या है कि तलकीन गजाली फ़लसफ़ा रह गया, तलकीन गजाली न रही, रह गई रस्म अज़ां रूह बिलाली न रही, फ़लसफ़ा रह गया तलकीन गजाली न रही, यही तो हो गया हमारे पास, ना सोज है ना साज है, अजान हुए अजान जैसा दिया, क्या रूह थी हजरत बिलाल की, जब देते तो कांप जाते थे, देते तो कांप जाते थे। हजरत इमाम जाफर सादिक के बारे में आता है कि नमाज पढ़ते, नमाज के बाद रात भर इबादत करते, इबादत करके सुबह में रोते, ऐ अल्लाह मैंने गुनाह कर दिया माफ़ फरमा दे। आपके लोगों ने पूछा भाई रात भर तो इबादत की गुनाह कैसा किया, तो बोले अल्लाह के दरबार में ठहरने के काबिल नहीं था, उसके दरबार में ठहर गया, यही सबसे बड़ा गुनाह हो गया, इससे बड़ा और गुनाह क्या होगा। तो हमने इबादत को रसूमात बना लिया है, उसकी रूह नहीं पता, उसकी रूह जब हम समझेंगे कि अल्लाह ने रोज़ा क्यों रखवाया है, अल्लाह ने नमाज का हुक्म क्यों दिया है, क्या करना है क्या नहीं करना है, जब ये हम समझ जाएंगे ना
तो फिर एक छोटे दर्जे की चीज़ भी हमारे दिल पर असर करेगी। फअम्मल्लदीना कफरू और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, कुफ्र ज़ाहरी तौर पर भी कुफ्र किया, एक और एक माना जो नाशुक्री, हम में से हम भी हो सकते इसमें जो नाशुक्री कर रहे हैं, अरे अल्लाह ताला ये कई को मिसाल दिया छोटी, क्या ज़रूरत थी होंगी। बाज़ हमारे पास भी ऐसे है जो कुरान करीम को पढ़ते हैं फिर उसके बावजूद उस पर एतराज़, बाज़ मुसलमान भी है, मुसलमान नुमा भी है। फ़याकुलूना वो तो कहते हैं माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, अल्लाह ताला का ये मिसालें देकर के क्या मंशा है, क्या इरादा है, क्या मर्ज़ी अल्लाह की। अल्लाह फरमा रहा है युदिल्लु बिही कसीरन, जो ऐसा करते हैं उनके लिए फरमा रहा है युदिल्लु बिही कसीरन, वल्ला युदिल्लु गुमराह होना, हट जाना, रास्ते से सरक जाना, युदिल्लु बिही कसीरन, तो इसमें क्या होगा, बहुत सारे लोग इसी की वजह से यानी इसी कुरान की वजह से कसीरन भटक जाया करते हैं, अल्लाह ताला उनको राह रास्त से हटा देता है। अल्लाह हटाता है मतलब अल्लाह अपनी मर्ज़ी से नहीं हटाता, अल्लाह ताला ने तो उनके सामने मिसालें खोल कर रखी थी, ज़मीन को देखो, आसमान को देखो, झाड़ को देखो, पहाड़, ये सारी मिसालें हैं सामने, गौर करो, गौर व फिक्र करो। अब गौर व फिक्र नहीं करे अल्लाह की ज़ात में, उसकी सिफात में गौर व फिक्र करे बगैर क्या हुआ, अपने अपना मुकद्दर जो है बुराई की तरफ ले गए, जब भटकना खुद चाहे। उसकी मिसाल कैसी है, चींटी है जा रही इधर, रास्ता चल रही, आप उंगली लगे सामने, उन्हें क्या करती है, थोड़ा हट के जाती, इधर से उंगली रखो उधर जाती, उधर से हटो उधर जाती, आखिर में आप थक गए तो जान दे भाई छोड़ दो बोलते, आप हट जाते, उन्हें अपना रास्ता फिर चलने लग जाते। बिला तशबीह अल्लाह ताला चाहता है आपको रोके, मिसाल दे रहा, देखो आसमानों को देखो मैंने कैसे पैदा किया, मेरे जलवे नज़र आते, नहीं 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 फिर दूसरी तरफ जाए, फिर रोक रहे रोके बोले नहीं नहीं ज़मीन को देखो, नहीं अल्लाह की ये अपने आप में देख लो, अल्लाह ने कैसे पैदा किया, खिला रहा पिला रहा हर चीज़ है, सुबह होने से पहले खाना रेडी है आपका घर पर, आज के बाद आज का खाने का आप कल सुबह क्या खाना है प्लान नहीं करे, सुबह उठे तक खाना तैयार है आपका, फिर दोपहर आ गया खुद ब खुद खाना आ जा रहा, आप खास तौर पर उसके लिए मेहनत मशक्क़त नहीं कर रहे हैं। कभी गौर करिए अल्लाह ताला की नेमतें कैसी कैसी है, सांस ले रहे हैं छोड़ रहे हैं सांस ले रहे हैं, हर लम्हा सांस आ रही जा रही है आपके पास, किसी लम्हा रोक दिया अल्लाह तो क्या आदमी चले आता हाथ से, ख़त्म हो गया, इतना ही तो है, एक सांस की रुक गई तो आदमी ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए फरमाया कि जब छींक आती है तो आदमी का जो निज़ाम है सांस लेने का वो रुक जाता है, थम जाता है, छींक स्नीजिंग जो बोलते हैं जिसको, जब छींकता है आदमी तो पूरा आदमी के जिस्म का जो निज़ाम है, रूह का, इंसान की सांस चलने का जो निज़ाम है वो स्टॉप हो जाता, हॉल्ट हो जाता कुछ देर के लिए, छींक ख़त्म होने के बाद फिर रिज्यूम होता, फिर से रिस्टार्ट होता, समझिए आप सिस्टम रिस्टार्ट होता आपका। तो इसीलिए अल्लाह ताला क्या फरमाया, जब छींक लो तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो, क्यों, अल्लाह की तारीफ़ें, अल्लाह ने फिर से आपको दोबारा ज़िंदगी अता फरमाई है, क्या पता छींकते हुए अगर छींक रुक गई आदमी वहीं सांस अटक जाती, ख़त्म हो जाता, अल्हम्दुलिल्लाह इसीलिए कहा करो। फिर सुनने वाला यरहमुकल्लाह कहे, फिर छींकने वाला कहे क्या कहे, यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम, छींकने वाला पहले कहे अल्हम्दुलिल्लाह, छींक सुनने वाला बोले यरहमुकुमुल्लाह, और आपको ये बता है, बोलो मैं आपको ये बोली कि किसकी है, सबसे पहले ये बोली कौन बोले, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को पैदा फरमाया, पुतला उनका जिस्म का जिस्म बनाया, खा का पूरा जिस्म बना दिया, रूह ने डाली अंदर, ठहरा हुआ है, उसके बाद फरिश्ते आए देखे, पूरे दीदार करके गए, शैतान को भेजे, सब आया देखा करा चले गए, अल्लाह ने हज़रत आदम के पुतले में रूह फूंकी, रूह डाली, डालते रूह चली, चलते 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 जिस्म में, जैसे ही उनके सर में पहुंची, छींका ये हज़रत आदम को, सबसे पहले बुखारी की हदीस से पाक ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने छींका, छींकते ही अब नहीं मालूम उनको क्या करना, अल्लाह ताला ने इल्का सिखाया अल्हम्दुलिल्लाह को, अल्हम्दुलिल्लाह कहे हज़रत आदम सबसे पहले, तो फिर अल्लाह ने और अल्लाह के सारे मलाइका ने मिल करके यरहमुकुमुल्लाह फरमाया, तो ये वो बोली है जो हम बोल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पे हक है। मुस्लिम शरीफ की हदीस में है हक़ुल मुस्लिम अलल मुस्लिम सित्तुन, छः हक है एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर, छः हक है अल्लाह ताला, हबीब पाक ने फरमाया क्या, इदा सल्लमा कि जब वो सलाम करे, फ़ाजब तो उसको चाहिए कि उसका जवाब दे, सलाम करे तो जवाब देना, जवाब भी कैसा, सलाम करे तो बेहतर जवाब दो, सलाम करे अस्सलामु अलैकुम बोले तो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह बोलना,
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू बोलते, अमन साहब आप क्या बोलना, जो जैसा बोला फिर वैसे ही रिपीट कर देना। हालांकि सलाम करना सुन्नत है, जवाब देना वाजिब है। इस सुन्नत में ज़्यादा सवाब है, वाजिब में कम सवाब है। सलाम करने वाले को ज़्यादा सवाब है, जवाब देने वाले को कम सवाब है। हालांकि जवाब देना वाजिब है, मगर चूंकि हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए इसने पहल की, तो इस वजह से अल्लाह ताला इसमें ज़्यादा सवाब रखा है। पहले सलाम करें तो जवाब देना, ठीक है हम लोग करते सलाम, और क्या हम पहचानत वालों की सलाम करते खाली। हमारा एक प्रॉब्लम क्या है, जिसको पहचानते उसको ही जवाब सलाम करते हम लोग। हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन की पहचान यह है कि वो पहचानत वालों को भी करे, गैर पहचानने वालों को भी सलाम करे। अफिशु सलाम, सलाम को आम करो, सलाम को फैलाओ। वतुइमुत ताम, लोगों को खाने खिलाओ। सल्लू बिल्लैल वन्नासु नियाम, लोग जब सो रहे होंगे उस वक्त उठ करके नमाज पढ़ो। ये मोमिन की पहचानें बताई गई। तो सलाम करो तो जवाब दो, और फिर फरमाया कि जब वो वईदा मरीदा फाउद हो, जब वो बीमार हो जाए तो उनकी इयादत करो। कोई बीमार हो गया इतला मिले तो उनकी खैर खैरियत लो, तो आसान हो गया, फ़ोन पर भी पूछा जा सकता है। मगर हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जब आदमी किसी बीमार की इयादत के लिए जाता है, जब तक वो उसके पास बैठता है अल्लाह के फरिश्ते उस पर रहमत नाजिल करते रहते हैं, और जब वो उठता है तो इस हाल में उठता है कि अल्लाह की रहमतों को समेटे हुए जाता है। यह है मोमिन की, एक मोमिन का दूसरे मोमिन पर हक फरमाया। और ये चीज़ें ऐसी है जिससे सवाब तो मिल रहा ही मिल रहा, आपकी कम्युनिटी में मोहब्बत उल्फत और राहत बढ़ रही है। भाई आज हसद है, हर तरफ लड़ाई झगड़े, उन्हें उससे चल रहा, उन्हें उसके कत्ल के दर पर, ये जब करेंगे तो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएगी। फिर फरमाया कि जब वो बीमार हो जाए तो उसकी इयादत करो, जब वो मर जाए तो उसके जनाजे में शरीक हो, जब वो मर जाए तो उसके जनाजे में शरीक हो। फिर फरमाया कि जब वो दावत दे, वईदा दाउत हो फ़ाजिब तो फ़ाजिब हो, जब वो दावत दे तो दावत कबूल करो। हम ये नंबर पे पहले हम लोग टॉप पे रहते हैं, दावत दे तो पहले जाते, बीमार हुआ बेचारा तो नहीं जाते, पूछते भी नहीं पलटते, दावत है वो तो चले आते हैं। जब वो दावत दे तो दावत को कबूल करें। हाँ अगर कोई मजबूरी है, कोई शरई मसला है तो ना जाए, बहुत बेहतर है। अगर कोई गंदगी हो रही है, नाच गाना है, कुछ मसाइल है वहाँ पर, गंदगी है, आप नहीं जा रहे हैं तो ठीक है, उस पर आपको सवाब मिलेगा। हाँ आपके पास वक्त है, कहीं और हो सकता आप जाना चाहते हैं, मगर आप कोई बीमार है या कहीं और भी आप मसरूफ़ है, तो वैसे सूरत हाल में आपको इजाज़त है। इसके अलावा अगर कोई रीज़न नहीं है, कोई रीज़न नहीं है तो बिला वजह इस कोई पर्सनल रीजंस की वजह से मना करना, ये बहुत ही खिलाफ है, सुन्नत भी है और मना किया गया है। और इज़ा दाउतु फ़ाजिबु, जब दावत दी जाए तो दावत कबूल करें, और जब कोई आपसे मशवरा मांगे तो अच्छा मशवरा दो। मशवरा जब मांगे तो मशवरा अच्छा दो, नहीं अपना कारोबार में कहाँ आगे बढ़ जाता कि ख़राब इसको एडवाइस दे रहे हैं ताकि उन्हें आगे नहीं बढ़ना, नहीं। हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, जब वो मर जाए तो फिर उसकी इयादत करो, और सलाम करे तो जवाब दो, जब वो बीमार हो जाए तो उसकी इयादत करो, जब वो मर जाए तो उसके जनाजे के साथ चलो, जब वो दावत दे तो दावत को कबूल करना, दावत को कबूल करें, बिला वजह उसका इनकार ना करें। तो ये जो मोमिन की एक हक, एक मोमिन का दूसरे मोमिन पर हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुकूक़ का जिक्र फरमाया है, हम लोग को पता नहीं है, हम लोग को पता नहीं। जहाँ जब वईदा आतिसा फ़हमीद अल्लाह, छठवां था, वईदा आतिसा फ़हमीद अल्लाह फ़शमितु, फ़हमीद अल्लाह फ़शमितु, जब वो छींके, छींक करके अगर अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो उसका जवाब दो। छः हो गए ना, नहीं कम है। सलाम करे तो जवाब दो, जब वो बीमार हो जाए तो उसकी इयादत करो, जब वो मर जाए तो उसके जनाजे में शरीक हो, जब वो आपसे मशवरा करे तो मशवरा अच्छा दो, जब वो दावत दे तो दावत कबूल करो, जब वो छींके तो उसका जवाब दो। ये एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर हुकूक है, राइट्स ऑफ द मुस्लिम ऑन अनदर मुस्लिम, ये सित्तुल हक़ुल मुस्लिम अला मुस्लिम सित्तुल। तो मौजूद सामईन इकराम, युदिल्लु बिही कसीरन, तो अल्लाह ताला जो है कई लोगों को गुमराह कर देता है, गुमराह अपनी तरफ से नहीं करता, वो अपनी बदामालियों की वजह से अपने आप को वो रास्ते पे ले जा रहे हैं। चुमटी की मैंने मिसाल दी, आप रोक रही इधर ही जाती, इधर से रोको उधर से, उधर से रोको इधर से जाती, मगर जाके ही रहती उन्हें। युदिल्लु बिही कसीरन वयहदी बिही कसीरा, और इसी कुरान से अल्लाह ताला कई लोगों को हिदायत भी देता है। तो पता क्या चल रहा कि कोई कुरान कुरान कर रहा, कुरान की आयतें पढ़ पढ़ के भी सुना रहा, तो हो सकता वो गुमराह हो सकता, क्योंकि कुरान कह रहा है
युविल्लु भी ही कसीरन, हमारे पास जल्दी हमला इंप्रेस हुआ क्या, अरे इतना अच्छी बात बोल रहा, कोई भी नई बात आजकल हमारे नौजवान बच्चों में एक नया ट्रेंड चल रहा क्या, कोई भी नई बात बोला तो जल्दी कबूल कर ले रहे हैं, अरे क्या ज़बरदस्त बात बोला, बिल्कुल सही है, ऐसे ही होना चाहिए। कल एक मैं दावत में हम महफिल में थे तो मैं वहाँ पर भी जिक्र किया, एक साहब कल दोपहर में मुझे मैसेज करे, मैसेज भी करते चलो भाई सवाल है तो सवाल अगर पूछ लिए तो जवाब दे दे सकते हैं। अब एक साहब क्या करे, तकरीबन मैं खोला भी नहीं, वीडियो भेजे मुझसे, जरा देखो आप देख के बोलो ये सही है क्या, गए उसके पास इतना टाइम है कि भाई दूसरों की आई सो वीडियो पूरी सुनना, अब वो बात होगा वीडियो 10-15 मिनट की है, अब कहाँ से किसके पास इतना वक्त है कि 10 मिनट की वीडियो सुन गए, अला भाई आप पूरा सुन लो, आप सुन के मेरे को क्या आपका डाउट है इसमें, वो डाउट रिकॉर्ड करके भेजो मैं जवाब देता हूँ। तो बहरहाल उन्होंने रिकॉर्ड कर करके भेजा, वो जवाब क्या सवाल क्या था उसमें वो लिखा हुआ है कि अल्लाह हाफिज़ या खुदा हाफिज़ बोलना बिदत है, जब आप महफिल में से उठ के जा रहे हैं तो अल्लाह हाफिज़ नहीं बोलना बिदत है। कई को बोलते सहाबा जब महफिल से जाते तो सलाम, आते तो भी सलाम करते जाते तो भी सलाम करते, तो अल्लाह हाफिज़ बोलना बिदत है। नहीं बात, बच्चे खूब ज़बरदस्त आ रही है, ज़बरदस्त बात बोले भाई साहबा का काम है, जो साहबा नहीं करेगा थे सलाम करना करते अल्लाह हाफिज़ नहीं बोला, मतलब भाई अगर कोई सलाम कर लेगा कर ले उसमें कोई एतराज़ नहीं है, मगर ये कहना कि ये काम बिदात है कहना ये गलत है, चूँकि साहबे किराम से कई बातें मनकूल है, वो जब जाने लगते हैं तो दुआया कलीमा अल्लाह हाफिज़ कहना क्या है, अल्लाह आपकी हिफाजत करे। हम बड़े लोगों से पहले सुनते थे हमारे खदीर भाई कलवर, अल्लाह मोहम्मद की ज़मानत में, हमारी भी वालदा कभी दादी वगैरह बोलते थे अल्लाह मोहम्मद की ज़मानत में, यानी अल्लाह के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही मिलाया करते, खाली अल्लाह हाफिज़ नहीं बोलते, अल्लाह अल्लाह व रसूलहू हाफिज़ुन कहते, अल्लाह भी तुम्हारा मुहाफिज़ है, मुस्तफ़ा भी तुम्हारे मुहाफिज़ है, फी अमानिल्लाही व रसूली, अल्लाह की भी अमान में है तुम, रसूल की भी अमान में है तुम। तो नई बात बोलते, अरे ज़बरदस्त क्या बोले भाई, ज़बरदस्त बोले, तो मतलब क्या हुआ, कुरान क्या कह रहा है, कोई अगर कुरान का हवाला देकर कोई बात कह रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि वो हक पर हो, कुरान साथ लेकर कोई फिरे तो ये पहचान नहीं है कि वो अहले ईमान है। ईमानदार होने की पहचान क्या है, उसका ताल्लुक हबीब पाक से कितना मजबूत है, ये पहचान है ईमान की। ईमान कुरान या हदीस का नाम नहीं है, ईमान हबीब पाक से निस्बत का नाम है। कुरान तो कई पढ़ेंगे, कई पढ़ते हैं गुमराह होते हैं, युज़िल्लु भी कुरान कह रहा है, युज़िल्लु भी कसीरन, यही कुरान पढ़ करके कई लोग गुमराह हो गए, व यहदी भी कसीरन, कुछ उसमें से कई लोग तो वो है जो हिदायत पा गए। तो जो जिस नज़र से कुरान पढ़ा अल्लाह ने उसको कुरान खोल दिया उसके लिए, कुफार भी थे जो कुरान पढ़ते थे उसमें कमी निकालने के लिए पढ़ते, अहले ईमान होते कुरान सवाब के लिए समझने के लिए कुरान पढ़ा करते। तो कुरान पढ़ने वाले के ऊपर डिपेंड करता वो किस मकसद से कुरान पढ़ा है, जो मकसद से पढ़ेगा अल्लाह ताला वो मकसद उसको अता फरमाएगा। और कुरान के बारे में है, कुरान आदमी जिस इरादे से पढ़ेगा अल्लाह ताला वो इरादा पूरा फरमाएगा। अगर कोई चाहता है कुरान शिफा है, शिफा के तौर पर बीमारियों से शिफा के तौर पर पढ़ना चाहता है, अल्लाह ताला उसमें उसके लिए शिफा रखता है। अगर कोई कुरान को हिदायत के लिए समझने के लिए पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते खोल देता है। वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो जिस इरादे से आता है कुरान की तरफ, अगर कोई गुमराहियत के इरादे से कमी निकालने के लिए, अल्लाह उसकी गुमराहियों के दरवाजे खोल देता। कुरान का खुद ये मोजज़ा है, कुरान का ये खुद मोजज़ा है। क्या कुरान जिस मकसद के लिए पढ़ा जाएगा कुरान वो मकसद पूरा। कुरान ईसा अलैहि सवाब के लिए कोई पढ़ रहा है, ईसा अलैहि सवाब होता, ईसा सवाब के लिए पढ़ा सवाब मिलता, समझने के लिए पढ़ा समझने का मिलता, तजवीद के लिए पढ़ा तजवीद में उसको, कुरान का ये मोजज़ा है। कोई तफसीर के लिए पढ़ा तफसीर के दरवाजे खोलता अल्लाह ताला। मैं गुज़िश्ता दर्स में एक बात आगे जो आयत करीमा इसके बाद वाली आयत है कैफ़ा तकफ़ुरून बिल्लाह, एक बात कही थी, तो एक साहब ने मुझे पूछे सब उसके लिए, साहब आप फरमाए कि भाई अल्लाह ताला ने पहले इंसान को पैदा किया, फिर मौत आई, फिर उसके बाद माँ के पेट में तीसरा दर्जा पैदा हुआ, फिर चौथा वो मरा, मर करके इस दुनिया में आया, फिर यहाँ से मरेगा, पाँचवा उसका स्टेज जो होगा पाँचवा, फिर मरेगा, फिर क़्यामत में आएगा, तो इसका इसकी दलील है क्या कहीं पर पूछे वो। तो मैं बोला भाई बात तो सही है, ठीक है यहाँ पर तो एक मकाम पर आया है वकुन तुम अम्बातन फ़ाहियातुन, इशारा है दो मौतें दो जिंदगियाँ, कहीं और है क्या। तो मैं जो है कुरान करीम खोल कर बैठा, मैं समझता हूँ कि इतवार पीर की बात है, काम करते करते एकदम याद आया मुझे, तो मैंने तफसीर मज़हरी खोला, तफसीर मज़हरी में देखेंगे तो सही हज़रत क्या फरमाते हैं इस बारे में। जब मैं खोलकर पढ़ने लगा तो हज़रत ने इसकी शरह में दूसरी आयत लेकर आई जो बिल्कुल फिट होती है वो मेरे में, जो मैंने गुज़िश्ता संडे कहा कही थी बात दोपहर जोहर में, वो बिल्कुल वही मिनोन बात आगे की आयत में, मैं आगे आने के बाद। तो मैं बतलाना ये चाह रहा हूँ, आप कुरान जिस इरादे के साथ पढ़ेंगे ना अल्लाह ताला वो दरवाज़ा खोलेगा आपका।
ये कुरान का मुजज़ा है, दूसरी किताब में नहीं है। दूसरी किताब में मगर मैं दूसरी किताब पढ़ूँ कोई, जो किताब का जो टॉपिक है जो मर्द जो है वही मिलेगा, मगर कुरान में हर चीज़ है। आदमी जो अगर कोई चाह रहा साइंटिफिकली क्या इसमें मुजज़ात है, पढ़ना चाह रहा पढ़े, डीप जाते जाए नए नए मुजज़े निकलते इसके अंदर से है, साइंटिफिकली भी मुजज़ा कुरान प्रूफ करता। जैसे आप स्टूडेंट्स जो अक्सर पढ़ते हैं स्टूडेंट्स वगैरह, बिग बैंग थ्योरी कुरान में है। बिग बैंग थ्योरी जो सबसे बड़ी थ्योरी मानी जाती है, जिसके ऊपर पूरा साइंस टिकी हुई है, वो बिग बैंग थ्योरी में कुरान से बता सकता हूँ। अवलम यरौ अन्नल्लाहा अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ध़ा कानत रत्क़ा, सूरह अंबिया में है, तीसरे रुकू की पहली आयत में। क्या वो नहीं देखते अन्न समावाति वल अर्ध़ के ज़मीन व आसमान कानत रत्क़ा, दोनों जुड़े हुए थे, दोनों एक थे। बिग बैंग थ्योरी यही बोलती है, ज़मीन आसमान पूरा ये यूनिवर्स एक था, एक धमाका हुआ, धमाके के बाद ये सारे के सारे अलग अलग हो गए, ज़मीन अलग हुई, आसमान अलग, तारे अलग, पूरे प्लैनेट्स अलग अलग हुए, पूरे मिले हुए थे, सब अलग अलग हो गए। कैसा हुए? एक धमाका हुआ, कौन करे नहीं, एक्सीडेंटली एक धमाका हो गया, साइंस बोल रही है, इत्तेफाकन एक धमाका हो गया, एक्सीडेंटली दैट हैपन इत्तेफाकन। मेरे को समझ में एक्सीडेंट इतना खूबसूरत होता सो नहीं पता मुझे, एक्सीडेंट हो जाए, समंदरों की रवानी भी आ जाए, सूरज की रोशनी भी आ जाए, चांद की खूबसूरती भी आ जाए, कलियों का चहकना भी आ जाए, परिंदों का चहचहाना भी आ जाए, कलियों में रंग भी आ जाए, फूल में खुशबू भी आ जाए, एक्सीडेंट इतना खूबसूरत मैंने आज तक नहीं देखा। हमेशा एक्सीडेंट बहुत बुरा खौफनाक होता है, एक्सीडेंट हुआ तो कुछ गलत ही होता है, मगर ये अजीब लोग हैं, एक्सीडेंट हो गया कहते, चांद की चांदनी देखो, सूरज की ताबनाकी देखो, समंदरों की रवानी देखो, दरियाओं की मौजें, सब कुछ इतना खूबसूरत एक्सीडेंट होता आज तक नहीं देखा। इनो जो एक्सीडेंट, इनको जब कुछ भी नहीं समझ में आती इत्तेफाकन एक्सीडेंटली हो गया बोलते हैं, एक्सीडेंटली ऐसा कैसा इतना खूबसूरत निज़ाम बनता। अल्लाह क्या फरमाता है, कान तारतखा दोनों जुड़े हुए थे, फ़तखनाहुमा तो हमने इन दोनों को जुदा कर दिया, अलग अलग कर दिया सबको। अल्लाह फरमा रहे बिग बैंग थ्योरी यही तो है, वजअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हय, अल्लाह ताला ने हर चीज़ को पानी से पैदा किया, हर चीज़ बोल रहा कुल्ल शैइन, इंसान नहीं बोल रहा, हर शय हर चीज़, इंसान पैदा हुआ पानी से नुतफे से, चरिंद पैदा हुआ, परिंद, झाड़, पहाड़, हर चीज़ को अल्लाह ताला ने पानी से पैदा किया। दुनिया में जितनी चीज़ें हैं सब के सब पानी से पैदा हुई है, कोई इनकार नहीं कर सकता। आज साइंस बोल रही है हाँ हाँ हर चीज़ में जो है पानी का दखल है, पानी नहीं है तो ये नहीं हो सकता, पानी नहीं है तो वो नहीं हो सकता। अल्लाह ताला ने 1400 साल पहले कुरान में जिक्र फरमा दिया, 1400 साल पहले। अब मैं अगर मिसालें दूँ तो कई मिसालें, आपके न्यूक्लियर रिएक्टर उसकी मिसाल दे सकता हूँ मैं आपको कुरान करीम से, हालांकि ये तो 90s की बात है ना, 90s की डिस्कवरी है न्यूक्लियर रिएक्टर जो बना, न्यूक्लियर बम, स्पेस में जाना, सब कुरान सूरह रहमान पढ़ो आपको मिल जाएगा, सूरह मीज़ान सूरह रहमान पढ़ो आप, उसके अंदर आपको ला तन्फुज़ूना इल्ला बिसुल्तान या माशरल जिन्न वल इंस इस्तताअ। तो अगर कोई कुरानी साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना चाह रहा अल्लाह ताला उसमें हिदायत देता, उसके लिए रास्ता खोलता। तो जो जिस इरादे और मकसद के तहत कुरान की तरफ आता अल्लाह ताला उसके दरवाजे खोल देता। अगर कोई इस इरादे के साथ आता कि कुरान से कमी निकालूंगा, कुरान में क्या गलत है बताऊंगा, खोलूंगा, अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते खोल देता। वो इसीलिए फरमाया युदिल्लु भी, अल्लाह नहीं गुमराह करता, वो अपना सामान गुमराही का जमा कर लेता। अब जब उन्हें इरादा कर लिया ठीक है चले जा, हमारे को क्या करना है, कोई अल्लाह के कोई बंदे आने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इबादत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई दूर जाने पर कोई असर नहीं होता अल्लाह को। अल्लाह की ज़ात हमेशा से वो बेपरवाह है हर चीज़ से, लम अल्लाह समद वो बेनियाज है। आप समझ रहे हैं नमाज़ पढ़े तो अल्लाह का मकाम बुलंद हो रहा, कुछ भी नहीं होता, सारी इंसानियत मिलके इबादत कर ले तो रत्ती बराबर उसका शान में इजाफा नहीं होता, सारे मिलकर छोड़ दिए तो रत्ती भर कोई उसके मकाम में कमी नहीं होती। हम करेंगे तो हमारा फ़ायदा, नहीं करेंगे हमारा नुकसान होगा। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, अल्लाह ताला फासिकों को हिदायत नहीं देता, कुरान से फासिकीन को हिदायत नहीं मिलती। काफिरीन नहीं फरमाया, फासिकीन फरमाया, फासिक जो है काफिर और मोमिन के बीच का होता है। इसकी कई तशरीहात बयान हुई फासिकीन की, फरमाया कि फासिक वो आदमी होता है जो खुलेआम गुनाह करते हुए न शर्माए वो फासिक है। फासिक वो होता जो खुलेआम झूठ बोल रहे हैं, आप सबको पता है झूठ है, झूठ बोल रहे हैं, मगर आप कोई झिझक रहे नहीं झूठ बोलते हुए, कोई अपने अंदर का जो नफ्स है वो आपको झिझोड़ रहा नहीं, रोक रहा नहीं, तो मतलब ये है कि फिर आप फिस्क की तरफ जा रहे हैं। उसके भी कई लेवल्स है, होते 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 आदमी कुफर की तरफ बढ़ जाता। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, जो आदमी हद से तजावुज़ करने वाला आदमी है अल्लाह ताला उसको हिदायत नहीं देता।
कौन है फासिख? الذين ينقضون عهد الله نقض ينقض نواقض वजू हम पढ़ते अक्सर, तोड़ने वाली चीजें नवाकिज वजू कहा जाता है, नाकिस नुक्स पहचाना, नवाकिज वो दोनों माने नुक्स और नुक्स, साथ से भी ज़ात से भी, दोनों के माने करीब करीब के हैं, नकसा तोड़ना, नकदा वो भी तोड़ने के माने, अल्लदीन यनकुदूना वो लोग जो तोड़ते हैं, अहदल्लाही अल्लाह का वादा, मिन बादी मीसाकिही इसके बाद कि उन्होंने अल्लाह से पुख्ता और पक्का वादा किया था, वसफा यसीकु पुख्ता वादा, वसीका जो कहा जाता है वो एग्रीमेंट को, यानी जो मजबूत एग्रीमेंट हो गया है उसको वसीक कहा जाता है, मीसाकहु वो अहद मीसाक हम पहले भी पढ़े हैं, पहले भी जिक्र किया, मीसाक यानी वो वक्त जब अल्लाह ताला ने इंसान को पैदाइश से पहले जमा फरमाया, फरमा करके उनसे अहद पैमान लिया, गुज़िश्ता दर्स में भी मैंने कहा, उसको अहद मीसाक कहा जाता है, यानी पुख्ता वादा रूहों की शक्ल में आलम अरवाह में जमा फरमाया था अल्लाह ताला ने, वो वादा अल्लाह याद दिला रहा है, तुम वो वादा कर कर आए थे, हर इंसान, कोई आप मुसलमान की बात नहीं, हर इंसान ने ही अल्लाह से वादा कर कर आया था, पैदा करूंगा तो क्या, बोले अरे बारी ताला हम तेरी ही बंदगी करेंगे, तुझ तेरी ही इबादत करेंगे, तुझसे ही लौ लगाएंगे, तेरे पर ईमान लाएंगे, वादा कर कर आए, अल्लज़ीन यनक़ुदूना वो लोग जो वादा तोड़ते हैं अल्लाह का, मिन बादी मीसाकिही इसके बाद के पुख्ता वादा कर चुके हैं वो लोग। तो अब सूफिया इकराम से पूछा गया, क्या भाई कि इंसान है उससे पहले आलम अरवाह में था, क्या उससे पहले भी है, क्या वजूद उसका क्या था? उलमा वगैरह मुफक्किरीन फरमाते नहीं नहीं भाई उससे पहले क्या है, अरवाह अल्लाह ने पैदा फरमाया, अरवाह के बाद यहाँ पैदा फरमाया। मगर सूफिया क्या फरमाते, नहीं नहीं इंसान जो है अरवाह में आने से पहले भी मौजूद था। बोले वो कहाँ था? तो अल्लाह के जहन में और अल्लाह के इरादे में था। अल्लाह का हमेशा से इरादा है ना, अल्लाह का इरादा हमेशा से हमेशा रहने वाला, आलम अरवाह में पैदा किया जाने से पहले, हम तो अब आलम इंसान अजसाद में हैं, आलम तखलीक में हैं, हम आलम अरवाह से पहले हम आलम अजहान में थे, अल्लाह के जहन में इरादे में है ना अल्लाह के, हाँ भाई इन्हें पैदा होगा, पहले अरवाह में जाएगा, फिर तखलीक में जाएगा, माँ के रहम में, फिर दुनिया में, फिर आखिर, इरादा है अल्लाह का, तो अल्लाह के इरादे में रहते हैं, अल्लाह के इरादे में है, अल्लाह की कुदरत के इरादे में, और इंसान पर है ये, हल अता अलल इंसानी हीनुम मिनद दहरी लम यकुन शैअ मज़कूरा, क्या वो आप वो नहीं देखे, क्या वो नहीं आया इंसान पर एक वक्त और दौर ऐसा नहीं आया जब इंसान था मगर जिक्र करने के काबिल नहीं था। तो ये इंसान की तख्लीक के मराहिल है। तो मिन बादी मीसाकिही पुख्ता वादा करने के बाद उन्होंने वादे को तोड़ दिया, व यक़ताउन मा अमर अल्लाह बिही और वो अल्लाह ने जिस काम का उन्हें हुक्म दिया वो उसको तोड़ते हैं, क़ता यक़तऊ काटना, नक़सा यनक़ुसु तोड़ना, क़ता यक़तऊ काटना कोई चीज़ को, क़ता सिक्कीन, क़ता बिस्सिक्कीन कहा जाता, कोई छुरी से कोई चीज़ को काटा जाए, लिटरली जो काटा जाए उसको क़ता यक़तऊ कहा जाता है। तो यक़ताउना वो काटते हैं, मा अमर अल्लाह बिही अन युसल जिसका अल्लाह ताला ने उन्हें जोड़ने का हुक्म देता है, क्या रिश्तों को, अल्लाह रिश्तों को जोड़ने का हुक्म देता, हम रिश्तों को काट रहे हैं। तो फासिकीन की अलामतें बयान हो रही है, एक तो वो कि वो अल्लाह से किया हुआ ऊपर का वादा भी तोड़ रही, ज़मीन वालों से भी ताल्लुकात तोड़ रही, इंसान यही है ना, उधर अल्लाह से वासिल इधर मखलूक में शामिल, ये इंसान की पहचान है, मुसलमान यही है, अल्लाह से जुड़ा रहे बंदों के साथ नरम रहे, ये दो चीज़ें कर लिया तो इंसान कामयाब हो गया। अल्लाह ताला वो दोनों ताल्लुक, ज़मीन वाले से भी जुड़े रहो, आसमान वाले से भी जुड़े रहो, ज़मीन वाले से भी, दोनों चीज़ें जिक्र फरमा दी। क्या फासिख कौन है? जो ऊपर वाले का भी वादा तोड़ रहा, ज़मीन वालों से भी ताल्लुकात तोड़ रहा, वयुफ सिदू नफिल अर्द और ये ज़मीन में फसाद बरपा करने वाले हैं, ज़मीन में लड़ाई झगड़े। अब लाजमी बात है रिश्ते नाते आप तोड़ेंगे तो फसाद ही पड़ेगा, आप उसका हक नहीं देंगे, हक नहीं देंगे तो उन्हें आपका भाई भाई को हक नहीं दिया प्रॉपर्टी में, कोशिश करता उन्हें पहले खानदान वालों को जब पहले बात करता भाई से, नहीं हुआ खानदान वालों को जमा करता, नहीं हुआ कोर्ट में जाता, वहाँ भी हार गया, आखिर में एक ही चीज़ नज़र आती, कत्ल कर देता हूँ, अब इन उनको कत्ल करा, उनका बेटा इनको कत्ल करता है, अच्छा सिलसिला ज़मीन में फितना वो फसाद होगा। तो अल्लाह ने जो चीज़ों से हमें बांध के रखा है, एक अल्लाह से ताल्लुक़, दूसरा मखलूक से राबता, ये दोनों चीज़ें अगर होगी तो इंसान ज़िंदगी, ये मुसलमान की बात नहीं कह रहा हूँ मैं, सारी दुनिया में हबीब पाक ने इसके हवाले से, हबीब पाक ने क्या फरमा दिया, लिल जारी हक़ुन, पड़ोसी का बड़ा हक़ है फरमाया, ये नहीं बोला घर के बाजू के पड़ोसी, नहीं फरमाया,
बीवी आयशा से पूछा गया कि पड़ोसी किसको बोलते, अबे पड़ोसी राइट भी है, लेफ्ट भी है, सामने भी है, पीछे भी है, कौन पड़ोसी होता? बीवी आयशा क्या फरमाए, घर में पकवान हुआ तो जहाँ तक खुशबू जाती वहाँ तक पड़ोसी होते। घर में पकवान हो रहा, जहाँ तक पकवान की खुशबू जा रही वहाँ तक पड़ोसी है। इसीलिए अभी एक हदीस में भी है, अगर तुम जो है गोश्त पका रहे हो तो अंदर की तरफ पकाओ, कहीं पड़ोसी को इत्तला मिले, उसके गरीब बच्चे रोएंगे तो अल्लाह को ये पसंद नहीं है। या फिर उसमें पानी मिला करके उनको भी भेज दिया करो। तो हबीब पाक ने कहा लिल जारी हक़ुन, आसान अल्फाज में बच्चे बच्चे को हदीस याद है, पड़ोसी का बड़ा हक है। घर वाला अपने पड़ोसी का ख्याल कर ले, शहर वाला अपने पड़ोसी शहर का ख्याल रख ले, रियासत स्टेट अपने पड़ोसी रियासत का ख्याल रख ले, मुल्क पड़ोसी मुल्क का ख्याल रख ले। ख़त्म हो गई बात, अब लड़ाई झगड़ा कहाँ होगा? इंडिया पाकिस्तान के झगड़े ख़त्म हो जाएंगे, इंडिया पाकिस्तान का हक अदा कर दे, पाकिस्तान इंडिया का हक, दोनों ख़त्म हो गया, मसला ही ख़त्म। लिल जारी हक़ुन, पड़ोसी का बड़ा हक है, ख़त्म। दो हर्फ में सारी चीज़ों को समेट दिया हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी चीज़ों को। पड़ोसी खाली बाजू आपके घर वाला, हर भाई जितना बड़ा आदमी होगा उसका बड़ा स्टेटस होगा, आप है आपके पड़ोसी आपके बाजू वाले हैं, शहर का कोई अगर लीडर है हुक्मरान है उसका चीफ मिनिस्टर, उसका हक क्या है? बाजू वाले रियासत और पड़ोसी का, हर एक का हक हर दो ही दूसरा अदा कर दे तो लड़ाई झगड़ा फितना फसाद कहाँ होगा? सब खत्म हो जाएंगे। नहीं बोले पानी है ये मेरा पानी, मैं कट्टा बना ले रहा हूँ, मेरी स्टेट से बाहर नहीं जाना पानी, उन्हें बोला नहीं मेरा है, उन्हें बोला मेरा है। अरे भाई किसका, ना तेरा ना मेरा, तू ज़मीन में ही तेरी नहीं है ज़मीन, वो खुद अल्लाह की पैदा करता है। तो वह कताउ नमा अमर अल्लाह बिही अयूसल, वो लोग अल्लाह के हुक्म जो अल्लाह ने हुक्म दिया वो चीज़ों को काटते हैं, अल्लाह ने तो उनको जोड़ने का हुक्म दिया था वो काटा करते हैं और ज़मीन में फसाद बर्पा करते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, और यही खसारे वाले लोग हैं, यही घाटे और खसारे में रहने वाले हैं। आखिरी आयत पढ़ दो मैं कि कैफ तकफुरून बिल्लाह, कैसे वो अल्लाह का इनकार करते हैं, अल्लाह का किस किस बेस पर इनकार करते हैं? यानी अब आखिरी अल्लाह ताला झिझोड़ रहा है, पूरी मिसालें दे दिया, ज़मीन बनाया देखो, आसमान बनाया, ये करा, नबी को भेजा, कुरान दिया, जन्नत है दोजख है, मिसालें दी, सब दे दिया, देकर अब कैफ तकफुरून बिल्लाह, वो कैसे अल्लाह का इनकार करते हैं? वकुंतुम अमवातन, जबकि तुम मुर्दा थे, मुर्दा पड़े हुए थे, तुम्हारा कोई वजूद नहीं था, मुर्दा थे, फअहयाकुम, तो अल्लाह ने फिर तुमको जिंदा किया, थुम्मा युमीतुकुम, फिर तुमको मौत दी जाएगी, तुमको मुर्दा करेगा, मौत देगा, थुम्मा युहयीकुम, फिर जिंदा करेगा, थुम्मा इलैही तुरजाउन, फिर उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। तो ये आयत करीमा का मैंने गुज़िश्ता दर्स में एक इजमाली तौर पर जिक्र कर दिया था कि ये सूरे में ये बात है। तो उस पर जब सवाल आया तो मैंने जब देखा तो मुझे एक अच्छी चीज़ और इसी आयत करीमा के मिलती जुलती बात और इसी का आगे बढ़ती हुई, सूरह मोमिन है 24वां पारा है और आयत नंबर 10 और 11 है, यही मजमून है और वजाहत के साथ है। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लज़ीन कफरू युनादौन लमक़तुल्लाहि अकबरु मिन मक़्तिकुम अन्फुसकुम इज़ तुद्अऊन इलल ईमानी फतकफुरून, ईमान वालों तुम ऐ काफिरो, तुम जो है जो अल्लाह को छोड़ करके जो दूसरे खुदाओं को उसका जिक्र किया, उसके बाद क़ालू वो कहते हैं वो कहेंगे, कल क़यामत के दिन की बात हो रही, रब्बना ऐ हमारे परवरदिगार, अमत्तनस नतैनी, हमको दो मरतबा तूने मौत दी। कुरान है, कुरान से कुरान का, इसको कहते हैं तफसीरुल कुरान बिल कुरान, यानी कुरान की तफसीर कुरान ही के ज़रिए से। रब्बना ऐ हमारे रब, अमत्तनस नतैनी, तूने हमें दो मरतबा मौत दी, वो अहयी तनस नतैनी, तूने दो मरतबा हमें ज़िंदगी दी। वजाहत के साथ क्लियर कट है ये आयत करीमा को, फ़ातरफना भी दोनों बिना, यानी हम अल्लाह हमारे को तो दो मरतबा ज़िंदा किया, दो मरतबा मौत दिया, ज़िंदा बाद में किया, पहले मौत का जिक्र है, दो मरतबा मौत दिया, दो मरतबा ज़िंदगी दी, उसके बावजूद हम जो है तेरी बात नहीं माने, तेरे रास्ते पर नहीं आए, इत्तदाउन इलल ईमान, जबकि हमें अहले ईमान पुकारा करते आ जाओ ईमान की तरफ, तो हम कुफ्र की तरफ बढ़े रहते। क़ालू ऐ हमारे परवरदिगार, यकीनन वो कहेंगे ऐ अल्लाह तूने हमें दो मरतबा ज़िंदगी दी, मौत दी, दो मरतबा ज़िंदगी दी, फ़ातरफना भी दोनों बिना, हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, एतराफ़ करते हैं, एतराफ़ उर्दू में भी फ़ातरफना भी दोनों बिना, हम हमारे गुनाहों का एतराफ़ करते हैं, फ़हल इला खुरूज मिन सबील, अब बता यहाँ से निकलने का कोई रास्ता है क्या, दोज़ख़ से हम निकल सकते क्या, यकीनन तूने हमें दो मरतबा पैदा किया, दो मरतबा मौत दी, क्या एक और चांस है क्या, पूछना चाह रहे हैं मजा के,
भाई दो दो चार टू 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 प्लस टू फोर टाइम जिंदगी मिल गई, फिर पांचवीं मरतबा लौट कर गए तो बारी ताला ये तो ठीक है तूने हमें जिंदगी मौत दे दी, अब यहाँ से फिर निकलने का कोई चांस है। ذَلِكُمْ بِأَنَّهُ إِذَا دُعِيَ اللَّهُ وَحْدَهُ كَفَرْتُمْ وَإِنْ يُشْرَكْ بِهِ تُؤْمِنُوا فَالْحُكْمُ لِلَّهِ الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ۔ اب بولے نہیں یہاں سے کوئی نکلنے کا، تو میں یہ بتلانا چاہ رہا تھا کہ ہماری جو تخلیق ہوئی ہے اللہ نے جو پیدا فرمایا ہے اس کے سٹیجز ہے۔ سب سے پہلے اللہ نے عالم ارواح میں پیدا کیا، پہلی تخلیق ہماری عالم ارواح میں پیدا ہوئے، اللہ نے سوال کیا ہم جواب دیے۔ دوسرا کیا ہوا، پھر اس عالم میں جواب دیے پھر موت طاری ہو گئی ہم پر، مر گئے ہم اس میں، اس میں مرے تو ماں کے پیٹ میں پیدا، وہاں کی موت۔ اللہ فرما رہا ہے کیا، وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا، تم مردہ تھے، مردہ ہونے کے لیے زندہ کرنا ضروری ہے نا، زندہ رہنا ضروری ہے، کوئی چیز مرتی کب، جب زندہ رہتی، کوئی چیز کا وجود ہی نہیں ہے تو مرے گی کہاں سے، کوئی چیز کا وجود ہی نہیں ہے تو مرے گے کیسا، بچہ انسان ہے پیدا ہوا تو مرے گا نا۔ تو وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا، تم مردہ تھے، تو مطلب اللہ فرما رہا ہے عالم ارواح میں تم کو سب سے پہلے پیدا کیا، اس کے بعد موت دے دی وہاں پر، مردہ پڑ گئے تم، فَأَحْيَاكُمْ، تو تمہیں ماں کے پیٹ میں پیدا کیا، ماں کے پیٹ میں زندگی دی تمہیں، نو ماہ تک گزارا، نو ماہ تک آرام سے ماں کے پیٹ میں رہے، ٹھیک ہے، نہ ہوا جاری نہ غذا جاری مگر پھر بھی زندہ ہے۔ اللہ کی قدرت دیکھیں آپ، اگر آدمی کوئی سمجھنا چاہے تو سمجھ سکے، اللہ نہ ہوا جاری، انسان کو سانس لینا ضروری بغیر سانس کے، تو اللہ نے ماں کے جو ناف ہوتی ہے اس کے اللہ تعالیٰ نے اس سے جوڑ دیا ماں کے امبلیکل کارڈ کے ذریعے، اس سے غذا بھی آ رہی، روح بھی آ رہی، ہوا سانس سب آ رہی، اور انسان کی بقا اسی پر رہتی ہے، اسی کے ذریعے سے زندہ رہتا، خون کی شکل میں، ماں جو کھاتی اس کا خون بنتا، خون کی شکل میں اللہ تعالیٰ آپ کے بمبی کے ذریعے، ناف کے ذریعے، نیول کے ذریعے سے آپ کے جسم میں آ رہی۔ اور اس میں بھی غور کرنے والوں کے لیے ایک خاص بات ہے، اس میں کیا، خون حرام ہے، حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لبین، حرمت دم، قرآن خون کو عربی میں دم کہتے ہیں، دم، تو خون حرام ہے، تو اللہ تعالیٰ بتلا رہا ہے، حالانکہ انسان ہر چیز کھاتا، غذا کیسا لے رہا ہے انسان، منہ کے ذریعے سے جاتی، انسان کے کھارا پیرا غذا جاتی منہ کے ذریعے سے، اللہ تعالیٰ وہ جو غذا ماں کے پیٹ میں جانا ہے وہ منہ کے ذریعے سے بھیج سکتا تھا، پائپ جو لگا ہوا ہے پائپ منہ میں رہ سکتا تھا ناف کی بجائے، تو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے انسان مجبور ہے ماں کے پیٹ میں، اس وقت بھی جو چیز حرام ہے اس کی منہ اور زبان سے اللہ نے دور رکھا ہے، بتلا رہا ہے تو جب مجبور تھا تو تیرے منہ پہ زبان کو میں نے حرام سے بچایا، اب جب تو دنیا میں آ کے صاحب استطاعت بن گیا تو حرام چیزوں میں پڑ رہا نہیں، مجبور رہا وقت بھی حرام کو ہاتھ نہیں لگانے دیا تیرے کو، دنیا میں آ کے وہی گٹکے وہی سگریٹاں وہی گانجے شراباں سب چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے اس میں حکمت ہے کیا، اللہ تعالیٰ مجبور رہے وقت بھی آپ کو حرام سے روکے رکھا، زبان کو نہیں لگنے دیا، پیدا ہو گئے بعد جب قدرت رکھتے ہوئے پھر حرام چیزیں ڈال رہا ہوں میں، تو انسان جو تیسرا درجہ کیا تھا، فَأَحْيَاكُمْ، تم کو ہم نے زندہ کیا ماں کے پیٹ میں، پھر کیا ہوا، ثُمَّ يُمِيتُكُمْ، پھر تم کو موت دیا، کہاں، ماں کے پیٹ میں موت دیا، وہاں مرے تو یہاں پیدا ہوئے، وہاں سے زندگی ختم ہوئی ہماری، ہم کیا سمجھ رہے ہیں موت بولتا سب ختم ہو رہا سمجھ رہے ہیں، نہیں، ناداں سمجھ رہا ہے اختتام موت ہے، اختتام زندگی یہ ہے، آغاز زندگی یہ تو انسان کی زندگی کا آغاز ہوتا ہے، موت ختم ہونے کا نام نہیں ہے، موت مر کر مٹ جانے کا نام نہیں ہے، وجود تو ہے بھائی، مردہ ہے انسان، مر گیا، گھر میں میت رکھی ہوئی ہے، جسم تو ہے نا اس کا، جسم تھوڑی فنا ہو گیا اس کا، جسم ہے سامنے رکھا ہوا ہے، خالی اس کے اندر سے روح نکالی گئی، جسم سے صرف روح نکلی اس کے، جسم تو رکھا ہوا ہے آپ کے سامنے، میت کیا، کس کو بولتے ہیں آپ، میت جسم ہے، اس کا وجود ہے پورا، آنکھ ہے ناک ہے ہاتھ ہے پورا وجود ہے اس کا، خالی اتنا فرق ہے بول نہیں رہا ہے، انہیں بولتا بھی حملہ نہیں سنتے، وہ ہماری کمی ہے اس کی کمی نہیں ہے، حملہ بولتے ارے کتنا مجبور ہے، دیکھو حضرت امام جعفر صادق کے سامنے انسان کی مجبوری کا ذکر فرمائے، کتنا بے بس ہے انسان، مر گیا ختم، لاش پڑی ہوئی ہے، آپ نے فرمایا وہ مجبور ہو بے بس نہیں ہے، تم مجبور ہو بے بس ہو، اس کی بات نہیں سن سکتے، انہیں بول رہا ہوں، انہیں پکار رہا، حدیث پاک میں انسان جب مر جاتا تو بولتا ہوں، اچھا نیکوکار ہے تو کیا بولتا، میرے کو جلدی جلدی میرے خبر کی طرف لے کے چلو، کیوں، جلدی خبر میں دفن کرو تاکہ جو نعمتیں ہیں وہ جلدی آغاز ہو جائے، بولتا انسان اپنے رشتہ داروں کو بولتا، حملہ نہیں سنتے، سن لیے تو پھر حملہ پھر کوئی اور بات سننے کے قابل نہیں رہتے، اگر اس کی بولی ہوئی بات ہم سن لیے تو پھر اور کوئی بات نہیں سن سکتے ہم، ختم ہو جاتے ہم رہتے کہاں سے رہتے،
कोई बदकार रहता तो उन्हें बोलता थोड़ा देर करके लेके चलो, क्यों? क्योंकि जल्दी ले आएंगे तो वहाँ जल्दी अजाब शुरू हो जाएगा, थोड़ा रुक कर लेकर चलो। जब कब्रिस्तान में जाते हम तो खबर वाले हमारे सलाम का जवाब भी देते, हम नहीं सुन सकते, हम मजबूर है, वो मजबूर नहीं है। क्यों? क्योंकि जब आदमी की मौत हो जाती है, मर जाता है, तो उसका ताल्लुक इस दुनिया से काट करके आलम अरवा आलम बरज़ख़ से जोड़ दिया जाता है। अब वो बात करेगा तो वो गैब है, गैब आपके ऊपर जाहिर हो जाएगा, गैब आपके ऊपर जाहिर हो। अल्लाह ताला नहीं चाहता कि गैब जाहिर करे। गैब का जो सवाब है वो ज़्यादा है, बिन देखे मानने का सवाब ज़्यादा होता है, उसका अजर और सवाब ही ज़्यादा है। देखकर आदमी करेगा तो देखकर करना कोई भी बड़ी बात नहीं है, आसान है भाई। मालूम है आपको मर्डर करे तो मर्डर का पनिशमेंट क्या है, मालूम है आप नहीं करते, ये आसान है। आपको मालूम ही नहीं है कि ये काम करे तो क्या अजाब मिलेगा, क्या सवाब मिलेगा, आप नहीं मालूम। रखते हुए वो काम करना वो बड़ी बड़ा मोल है उसका। मैं बात को यहाँ ख़त्म करते हुए, हज़रत बहलुल दाना का आपने अक्सर सुना भी होगा कि हारून रशीद वो अपनी अहलिया के साथ जा रहे हैं तो किनारे से दरिया के गुजर रहे हैं, क्या देखते हैं, साहिब है, बड़े मियाँ हैं, बड़े बूढ़े ज़यीफ़ साहिब है, मिट्टी से घर बना रहे हैं, बच्चे जो मिट्टी में बनाते समंदर के किनारे गीली मिट्टी में बना रहे हैं, तोड़ दे रहे हैं। तो जाते जाते हजरत बहलुल दाना थे वो बनाने वाले, बहुत बड़े वली, और कौन से वली, वो इमाम आज़म अबू हनीफा जिनके कदमों में बैठते थे, उनका नाम बहलुल दाना है, उनका नाम बहलुल दाना है। तो इल्म वाले जितने बड़े इल्म वाले रहना उन्हें उतने ज़्यादा अल्लाह वालों के दरों पर पड़े रहे, उनके दर पर रहने से उनका इल्म असल फ़ायदे वाला होता। अगर इंसान सिर्फ इल्म हासिल करके रुक गया ना, अगर सोहबत नहीं मिली आदमी को तो आदमी में गुरूर तकबर सख्ती पैदा होती तबीयत में। अगर वही आदमी अल्लाह वालों की सोहबत में रह गया तो वह सख्ती को नरमी में तब्दील फरमा देते। तो बहलुल दाना बैठे हुए बना रहे हैं, हारून रशीद पूछे ए हजरत क्या कर रहे हैं आप ये? तो बोले जन्नत में महिला बना रहा हूँ, घर बना रहा हूँ। हंसने लगे हारून रशीद, ये क्या मामले हैं, मजाक उड़ाए, घर में महल जन्नत में महल बना रहे थे वो, यहाँ ज़मीन में बैठ के खुद के कपड़े फटे हैं, पुराने हैं, अपने हालत की खुद को फिक्र नहीं है, और जन्नत में महल, बड़ी बड़ी बातें। उनकी जो अहलिया साथ थी हज़रत ज़ुबैदा, बहुत नेकोकार खातून थी, उसने इराक से मक्के तक हिजाज तक उसने नहर डाली, नहर ज़ुबैदा आज भी वो मौजूद है, टनल आजिज़ जाकर देखा है, आप यकीन मानिए ऐसा दिख रहा कि वो एक महल बना हुआ है, टनल नहीं है वो, नहर बोल तो कैसा खाली एक कैनाल है समझेंगे अपना, नहीं, पूरी अंडरग्राउंड पूरी नहर बनी हुई है उसमें। मैं समझता हूँ बड़े बड़े लीलैंड लारियाँ चले जाते हैं, आपके ट्रेन गुजार सकते हैं आप उसके अंदर से, इतनी बड़ी नहर है वो, खूबसूरत तरीन नहर, आज भी बंद पड़ी हुई है, इंटरनेट पर आप देखें तो मिल जाएगी आपको, नहर ज़ुबैदा, ज़ुबैदा खातून के नाम से उन्होंने नहर बनाया। क्यों? मक्के में खारा पानी, कोई मीठा पानी, पानी है जिसमें पानी नहीं है, खारा ना मीठा, तो उन्होंने हाजियों के लिए और ज़ायरीन के लिए मीठे पानी के इंतज़ाम के लिए इराक से लेकर वहाँ तक नहर बनाई थी। लाखों दीनार उस दौर में ख़र्चा किए थे उन्होंने, काम सोचे आप करने वाले काम वैसे भी, तो इतनी नेकोकार खातून थी, उसने क्या किया, बनाया, पूछी, वो खातून पूछने लगी कि ए बाबा ठीक है घर बना रहे हैं आप जन्नत में, कितने में एक है, जो भी है पैसे, बोले एक दीनार में, एक दो दीनार, जो भी है पैसे। तो जल्दी जल्दी पैसे निकाली दे दिए, तो लिए पैसे जेब में डाल दिए, वो मिट्टी का जो घर बनाए थे वो तोड़ दिए, गिरा दिए, जाओ हो गया घर मिल गया तुम्हारा, महल बन गया, जाओ बने। अब हारून रशीद हंसने लगे, औरतें जो है अकीदत में पक्की रहती, अब मियाँ नहीं रहे तो नहीं रहे, औरतें रहती पक्की। तो हारून रशीद बोले कई को पैसे ख़राब करे, वही किसी गरीब को देते तो काम आते थे, तुम इनको दे के ख़राब करे, महल बनाने के लिए ज़मीन पर महल बन रहा है, क्या बेखूफ़ी का काम करे। तो ठीक है भाई, मेरी अकीदत थी मैं कर ली ख़त्म, ठीक है मेरा पैसा था मैं कर ली, चले गए। रात में हारून रशीद के हालात में लिखा हुआ है और इमाम बहलुल दाना के पास भी लिखा हुआ है। तो रात में हारून रशीद ख्वाब में देख रहे हैं, जन्नत में हैं, जन्नत में गए तो क्या देख रहे हैं, एक महल पे लिखा हुआ है हज़रत ज़ुबैदा का महल बोल के लिखा हुआ है, बड़ा सा खूबसूरत महल है उस पर लिखा हुआ है। अरे अंदर जाने लगे तो बोले नहीं नहीं आप नहीं जा सकते, आप नहीं, मेरी बीवी है वो सब होंगा, वो उनका जिसका महल है उन्हें रहना, इंडिया थोड़ा हमारे पास है, थोड़ा ही आप इराक है जो दुनिया का माहौल है, दुनिया है थोड़ा ही, ये बीवी का माल भी अपना ही छे, उसके महर भी अपन ही खा जाते हैं, सोना भी बेच कर गए, दुनिया थोड़ी छे, यहाँ नहीं चलता है सब, अपना है तो अपना महल है तो उसमें जाओ, यहाँ पर नहीं आ सकते। आ गए बाप सुबह उठे परेशान, बीवी को बोले अजी तेरा जाएंगे, कहाँ? तो बोले बहलुल दाना के पास जाएंगे। तो बीवी हंसने लगी, अच्छा ठीक है, अब मालूम हुआ कुछ तो कुछ मसला है,
गए जाके बैलू ले दाना, फिर देखे वहीं से बैंड कुछ काम कर रहे हैं, बोले क्या कर रहे हैं, बोले जन्नत में महल बना रहा हूँ। बेचते क्या हजरत? हाँ बेचता हूँ बेटे। कितने में? 10 गुना बढ़ा दिया कीमत उसकी। मिसाल के तौर पर 1 दीनार में था तो बोले आज 10 दीनार में बेच रहा हूँ, अगर 10 था तो 100 में। अरे कल 1 में बेचे थे, आज 10 में इतना रेट बढ़ा दिया। तो बोले कल वाले बगैर देखे के सौदा कर लिए थे, आज वाले देख के सौदा कर रहे हैं, इसलिए कीमत बढ़ गई, रेट बढ़ गया मार्केट का। कल वाले बिन देखे करे थे सौदा, देखे नहीं थे, गैब पर यकीन करके कर लिए थे, तो उनका मोल उनका रेट और था। आज वाले देख के आए हुए हैं तो देखने वालों का रेट बढ़ गया। तो ये बात है, देखकर जो माने तो उसका सवाब मज़ा कम हो जाता, जो बिन देखे करे उसका मोल और रहता। तो अल्लाह ने इस आयत में इंसान की तख्लीक के 5 दौर, आलम अरवा, फिर माँ वहाँ पर मौत, फिर माँ के पेट में तख्लीक, फिर माँ के पेट में मौत, फिर ये ज़िंदगी में हम हैं, यहाँ पर मौत हो रही, ये 5 अदवार है। सुम्मा इलैही तुरजाऊन, फिर उसकी तरफ लौट करके फिर जाएंगे आखिरत में। क्योंकि एक आयत है बाकी रह गई है और उसका ताल्लुक तख्लीक से है, तख्लीक के साथ फिर तख्लीक आदमियत का आगाज़ हो रहा है, हज़रत आदम की तख्लीक का। तो वहाँ से इंशाअल्लाह आइंदा दर्स में ये आयत करीमा के साथ मिला करके पढ़ा जाएगा। अल्लाह पाक से दुआ है कि बारी तआला जो कुछ कहा और सुना गया उसको कबूल फरमा, और कुरान करीम के उलूम सीखने समझने की और उस पर अमल पैरा होने की तौफीक नसीब फरमा। ऐ बारी तआला हमें जितने परेशान हाल हुए उन तमाम की परेशानियों को दूर फरमा, जितने मुश्किलात में और मसाइल में बारी तआला उन तमाम की मुसीबतों को परेशानियों को दूर फरमा। हज़रत हुज़ूर बड़े पीर गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह अन्हु अर्ज़ाहू के सदक़े व तुफ़ैल इस मुबारक महफिल को कबूल फरमा, इसमें जमा होने वाले तमाम हज़रात को आपके फैजान से मुस्तफीद व मुस्तफीद फरमा, माला माल फरमा। हमारी दुआओं को हबीब दावर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े व तुफ़ैल कबूल फरमा। आमीन बिजाह ताहा व यासीन बि रहमतिक या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। एक ऐलान समात फरमाएं, हज़रत अबू रजा से शाह हुसैन शहीदुल्लाह बशीर अलैहि रहमत व रिज़वान का कि 3री सालाना फातिहा और उर्से शरीफ इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ 20 रबी सानी यानी 16 नवंबर बरोज़ चारशंबा, ये चारशंबा छोड़कर वो चारशंबे को इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मुकर्रर है, और उस ज़िमन में 3 रोज़ा महाफिल का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। चूँकि हज़रत अक्सर फरमाया करते थे, जो हज़रात हैं वो तो बखूबी वाकिफ हैं, तो आप फरमाते थे कि इबादत से खुदा मिलता, इबादत से जन्नत मिलती और ख़िदमत से खुदा मिलता, इबादत से जन्नत मिलती और ख़िदमत से खुदा मिलता। तो ख़िदमत खल्क़ के हवाले से आप बड़ा आप तवज्जो फरमाया करते और तरगीब दिलाया करते। तो लास्ट ईयर गुज़िश्ता साल हज़रत के उर्से शरीफ के मौके पर हमने फ्री मेडिकल कैंप का एहतमाम किया था, जिससे कमोबेश 400 हज़रात इस्तेफादा किए थे। हमारा इरादा यह था कि मस्जिद के ही इहाते में मुंसलिक करके करें, मगर चूंकि बारिश का मौसम होने की वजह से हम हैदराबाद मिशन स्कूल में उसको शिफ्ट करे थे। चूँकि मेरा आजिज का ये एक फ़िक्र है और ख्याल है कि हमारी मसाजिद जो है हम लोग सिर्फ नमाज की हद तक रख दिए, करोड़ों की प्रॉपर्टीज़ हमारी मसाजिद की उसको हम यूटिलाइज़ नहीं करते। बस नमाज हुई, अभी आदमी सुन्नतें भी पूरी नहीं पढ़ता, खट के खट खट बंद करना शुरू कर देते मौज़ून साहब। ये हकीकत है, ये हमारे मसाजिद का एक अलमिया है। ये भाई 2-2 करोड़ की प्रॉपर्टीज़ है हमारी मसाजिद की, ज़मीन वगैरह, बड़ी बड़ी मसाजिद उठा कर देख लें आप, उसमें क्या काम हो रहा, घंटा भर बड़ी मुश्किल से घंटा डेढ़ घंटे में मस्जिद ख़त्म, पूरे दिन में घंटा डेढ़ घंटा खुल रही पूरे नमाज़ों के लिए। ऐसा नहीं होना चाहिए, मस्जिद मदरसा भी हो, मस्जिद खानखा भी हो, मस्जिद लोगों की तरबियत गाह भी हो, इसमें हर काम होना चाहिए जो मस्जिद नबवी में होता था। मस्जिद नबवी की मिसाल, कहीं और ना जाएं आप, मस्जिद नबवी की मिसाल ले लें, मस्जिद नबवी में हर काम होता, निकाह वहीं होता, निकाह मतलब हमारे आप आजकल का नहीं, मगरिब के बाद असर के बाद निकाह कर ले रहे हैं 11 बजे रात को दूल्हा आ रहा, वैसा नहीं, वैसा निकाह की बात नहीं कह रहा हूँ मैं, निकाह मतलब वहीं ख़त्म हो जाता था, जो भी होता था तकसीम हो जाती वहीं पर से चले जाते घरों को, निकाह वहीं, शादी वहीं, बिया वहीं, सारे मामलात वहीं, फैसले वहीं, मामलात मसाजिद में होना चाहिए, हमारे पास नहीं कर रहे हैं हम लोग, सिर्फ नमाज की हद तक मस्जिद, नमाज के बाद क्लोज बंद। अरे मरकज़ होना चाहिए, हर चीज़ का मरकज़ इंसान को बनाना चाहिए मस्जिद में। तो इसीलिए ये फिक्र आजिज़ की है कि भाई मस्जिद से सारे कामों को, एक्टिविटीज़ को जोड़ा जाए, मदरसा भी हो, ट्यूशन सेंटर भी चलता है हमारे पास। तो इसी फिक्र के तहत लास्ट ईयर रखा गया था, मगर बारिश की वजह से उसको हैदराबाद मिशन स्कूल में मुंतकिल किया गया था। इस बार इंशाअल्लाह अज़ीज़ आने वाले इतवार को इंशाअल्लाह दर्स नहीं होगा, मगर आप हजरात ज़रूर तशरीफ़ ला सकते हैं। इरादा ये है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ हिजामा कैंप रखा जाएगा, चूँकि एक सुन्नत भी है सेहत के लिए भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तिब्बे नबवी में हिजामा करवाना, शहद का इस्तेमाल, जैतून का इस्तेमाल, सिरके का इस्तेमाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और खजूर का, अजवा का इस्तेमाल, ये 5 चीज़ें फरमाई।
आदमी ये चीजों को पकड़ लेगा तो मौत के सिवा कोई चीज आदमी को हलाक नहीं करेगी। हदीस पाक के अल्फाज हैं। कई चीज़ों के बारे में चूंकि फ़ज़ाइल का वक्त नहीं है, सिर्फ ऐलान करना मकसूद है, तो इसी वजह से एक तो खिदमत खल्क भी है इसमें और साथ ही साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत से लोगों को जोड़ने की कोशिश है। तो इसके तहत इंशाल्लाह अज़ीज़ आइंदा इतवार मस्जिद हाजा में ही ऊपर ही सतह पर बालाई मंजिल पर हिजामा कैम्प का अहतमाम रहेगा, मगर उसके लिए क्या गाइडलाइन है इंशाल्लाह आपको ग्रुप में मैसेज वगैरह के ज़रिए से दे दी जाए। चूँकि रजिस्ट्रेशन करवाएंगे हम ताकि कोई अगर शुगर पेशेंट है या फिर कोई बीपी है, कोई अगर ब्लड थिनर ले रहा है तो उन हजरात के लिए मना किया गया। ख़वातीन है अगर कोई तो अय्याम में है तो वो भी उनको भी नहीं किया जाता मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह अज़ीज़ आपको इत्तला दी जाएगी। तो इंशाल्लाह अज़ीज़ आइंदा इतवार के दिन हिजामा कैंप रहेगा और सुबह 9 बजे से, चूँकि नहार करवाना ज़्यादा फ़ायदेमंद है सुन्नत के मुताबिक, नहार करवाने से ज़्यादा फ़वाद है, शायद आप हज़रात को नहीं पता होगा, मेरे लिए भी ये नई बात थी। जब डॉक्टर से मैंने बात किया तो उन्होंने वो खातून ने बताया कि नईमुल साहब अगर नहार पे, और हुस्न इत्तेफाक ये कि जो डॉक्टर है वो भी इस मस्जिद में ही, जब इब्तदा में लड़कियों का भी मदरसा, लड़कियाँ भी आती थी फजर के बाद, तो वो यहीं पढ़ करके बड़ी हुई है। इत्तेफाक से बाबा की भी और मेरी भी शागिर्दा है, हुस्न इत्तेफाक ये है। तो नहार पेट करवाने से ज़्यादा फ़ायदा है उसने बताया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी शरीफ में बनाया 17, 19, 21 मसनून अय्याम है हिजामा करवाने के। तो इत्तेफाक से वो इतवार का दिन भी है और 21 तारीख भी आ रही है, तो 21 के दिन 17 तारीख आ रही है और इतवार का दिन है, उस दिन इंशाल्लाह हिजामा कैंप होगा। और मंगल के दिन बाद नमाज ईशा महफिल नात शह कौनैन होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इतवार के दिन 3 बजे दिन से खत्म कुरान और कसीदे बुर्दा होगा मस्जिद हाजा में ही, और उसके बाद नमाज असर हजरत की मज़ार पर फातिहा खानी और संदल और फूल पेश किया जाए, चादर वगैरह पेश किया जाएगा। बाद नमाज मगरिब मस्जिद हाजा में चहारशंबे के दिन 16 नवंबर इंशाअल्लाह अज़ीज़ जलसे फैज़ान औलिया होगा, जिसमें बड़े बड़े उलमाए किराम हज़रत विखार पाशा साहब है और हज़रत मुफ्ती ज़ियाउद्दीन साहब, हज़रत मुस्तफ़ा शरीफ साहब और मौलाना मुर्तज़ा अली सूफ़ी साहब, इनके खिताबात होंगे और मुफ्ती खलील अहमद साहब की निगरानी और सरपरस्ती रहेगी, और इसके अलावा कई मशाइख़ किराम भी तशरीफ़ लाएँगे। और 2 किताबों की रस्म इजरा होगी, एक तो दलाइल खैरात 8वां एडिशन 8वां हिस्सा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस कदर बरकत दी है, इस कदर काम की कबूलियत का आप अंदाज़ा लगाइए, मेरी ज़िंदगी में मैंने कोई किताब को अपने सतह पर शहर हैदराबाद में नहीं देखा इतनी छपी होगी। अब तक 18,000 किताबें छप चुकी है, ख़त्म हो चुकी है, 18,000 किताबें, मजाक नहीं है, 18,000 किताबें। ऑनलाइन पढ़ने वाले तो तकरीबन 1,10,000 है, 1,10,000 ऑनलाइन पढ़ रहे हैं और 18,000 किताबें छप करके लोगों में तकसीम हो चुकी है। अब इंशाल्लाह फिर 20,000 किताबें हो रही हैं, तो इंशाल्लाह 8वां एडिशन है। और इसके साथ ही साथ हज़रत अबू रजा अलैहि रहमतु व रिज़वान के जो मज़ामीन और मकालात मुख्तलिफ़ मवाक़े पर छपे हुए हैं, इंशाल्लाह उसकी पढ़े हुए हैं या फिर कहीं पर छपे हुए, बहुत पुराने, वो भी कैसे 80s के हैं, 79 में लिखे हुए मज़ामीन हैं, जो अखबारात में समझता हूँ खोलना मुश्किल था मेरे लिए, वो अल्हम्दुलिल्लाह वो छप करके इंशाल्लाह आपके हाथों में आने वाले हैं। तो आप हजरात से दरख्वास्त की जाती है कि इन महाफिल में ज़रूर आप हजरात हसब मौका तशरीफ़ लाएँ और शिरकत फरमाएँ। महफिल नात भी बड़ी पुरनूर, जो गुज़िश्ता हजरात जो शरीक हुए देखें कि बड़ी पुरनूर और बड़ी मकबूल नात पाक की महफिल रही है, इंशाल्लाह महफिल नात होगी मंगल के दिन और चहारशंबे के दिन उर्स शरीफ होगा और इतवार के दिन हिजामा कैंप होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।